Good evening to one and all. It's me, Archa Sangrassi, and today I want to give a small introduction on IEEE. IEEE is Institute of Electrical and Electronic Engineering. What is IEEE? IEEE is an association decided to advancing innovation and technological enhance for the benefit of humanity. Is the world's largest technical professional society. It is designed to serve professional involved all the aspects of electrical, electronic, and computer fields. Related to areas of sciences and technology underlying modern civilization. If you are technically challenged, then this is the platform where you can help. Benefit for a member. Network with other technical professions, establishing a professional profile, highlighting your accomplishments, join and participate in discussion on your various technical interests, create group to share and collaborate on a project, discover IEEE events and activities throughout the world. Benefit as a member. IEEE member is about you being competitive and again taking personal responsibility for your career. IEEE benefits include resources to learn through different resources, opportunities, and a tool for a member to network. Build variable professional connection and earn leadership skills. These are initial for managing your career. IEEE membership is more than what you receive. It's also about what you are giving back. When you belong to IEEE, you are also supporting much more larger mission. IEEE for students. Students got e-library certificate program, online learning network, resources centers, chance learning with a professional from all over the world. Why publishing with IEEE? IEEE produced 30% of the world's literature in the electrical and electronic engineering, computer sciences fields, publishing well over 100% reviewed journals. IEEE Resources Center benefits access to variable IEEE society and technically community content extend to content 24 hours a day, 7 days a week through an easy to use global portal. Valuable previewed technical available at little or no cost. Enhance value of IEEE society membership. Most technical content available at no cost for society members in their respective resources center. Goal of IEEE in 2020 to 25. Be a trusted source of educational service and the resources to long life learning. Provide opportunities for a career and a professional development. Enhance public comprehension of a building and innovation. Seek after principle for their handy application. Inspire an all over crowd by building networks that advance specialized interest, advance public arrangements, and grow information to serve mankind. Drive worldwide and advancement through expansive cooperation and the sharing of information. We will be key to the worldwide technical network and the technical all over the world and the generally perceived for the contribution of a technology and the technical experience in improving worldwide condition.
our mission, we encourage technically development and greatness to assist mankind. Thank you so much. Thank you, Asha. Hello, everyone. I am Vishal Kumar. Today, I will be hosting you guys. I welcome you all in this session. So, further, I would like to invite Sir Naeem Channel for today's webinar about basic web designing. And yes, one more thing. I also want to mention that a recorded version of this webinar will be. आपकी आवाज कम आ रही है? Am I audible? So I would like to invite Sir Naeem Channel for today's webinar. Sir Naeem, please, you can start the webinar. अस्सलाम वालेकुम ऑल ऑफ यू। बेटा लैपटॉप के अंदर माइक अवेलेबल नहीं था, इस वजह से मैं मोबाइल से साइन इन हुआ हूँ दोबारा से। तो ठीक है बेटा, आई एम ऑडिबल टू ऑल ऑफ यू। आपको आवाज़ आ रही है मेरी? यस सर, आ रही है। यस सर। ओके ठीक है बेटा। तो बेटा सबसे पहले आज हमारा जो टॉपिक है वो है वेब डिज़ाइनिंग। तो वेब डिज़ाइनिंग पढ़ने से पहले, वेब डिज़ाइनिंग को देखने से पहले, सबसे पहले हमें पता होना चाहिए कि व्हाट इज़ वेब, वेब किसे कहते हैं, वेबसाइट क्या है। तो जैसे कि हम देख रहे हैं कि हमारे एरा के अंदर हमारी जो कम्युनिकेशन हो रही है वो बेसिकली इंटरनेट के थ्रू हो रही है। इंटरनेट के ऊपर हम जो है अपनी काफ़ी चीज़ें शेयर करते हैं, बहुत सारी चीज़ों को जो है वो यूज़ करते हैं, ऑनलाइन चीज़ें हम दिखाते हैं। तो बेसिकली इंटरनेट के ऊपर आप कोई भी चीज़ डाउनलोड करते हैं, जैसे कि फाइल है, तो फाइल बेसिकली आपकी डाउनलोड होती है बाय यूजिंग द एफटीपी, फाइल ट्रांसफ़र प्रोटोकॉल। अब इंटरनेट के ऊपर जो भी इंफॉर्मेशन हम शो करवाते हैं वो इन द फॉर्म ऑफ एचटीटीपी शो करवाते हैं। एचटीटीपी बेसिकली हमारे पास एक पेज है जो कि हम क्रिएट करते हैं बाय यूजिंग द एचटीएमएल, हाइपर टेक्स्ट मार्कअप लैंग्वेज। तो बेसिकली वेबसाइट्स हम इसलिए यूज़ करते हैं ताकि इंटरनेट के ऊपर हम अपने कंटेंट्स को शो करवा सकें। तो जिस तरीके से आप जितनी भी चीज़ें देखते हैं, जैसे कि फेसबुक है, इसी तरीके से दराज डॉट पी के है, तो ये सारी की सारी इंफॉर्मेशन हमें शो होती है इन द फॉर्म ऑफ वेब पेज। तो इस तरीके से इंटरनेट के ऊपर अगर हम चाहते हैं कि हम अपना कोई फिजिकल कॉन्टेंट यूज़र को दिखाना चाहते हैं, जैसे कि हेडिंग्स हो गई, इमेजेस हो गई और बहुत सारी चीज़ें मिला के हम एक अच्छा सा पेज बनाते हैं, जिस तरीके से आपके सामने ये गूगल मीट का पेज आपको नज़र आ रहा है, दिस इज़ आल्सो ए वेब पेज। तो ये सारी चीज़ें हम बनाते हैं अपनी वेब पेज के अंदर, वेबसाइट के अंदर। तो वेब पेज को वेब इसलिए कहा गया है, वेब का मतलब होता है कि जो स्पाइडर होता है, स्पाइडर का जो जाल होता है उसे। तो इसी तरीके से जो भी हमारा वेब पेज होता है या जो भी आपकी वेबसाइट होती है वो बेसिकली एक सेंट्रल सर्वर पे रखी जाती है और उस सेंट्रल सर्वर से पूरी दुनिया कनेक्टेड होती है। तो इस तरीके से हम जो उसका लॉजिकल आर्किटेक्चर देखें, उसका जो लॉजिकल व्यू देखें, तो वो बेसिकली हमें एज ए वेब नज़र आ रहा होता है, एज ए जाल नज़र आ रहा होता है कि वो जो कंप्यूटर है वो बहुत पूरी दुनिया के साथ कनेक्टेड है और उसका जो एक सिनेरियो इस तरीके से बनता है कि वो किसी जाल में फंसा हुआ है। तो इसी वजह से इसका जो नाम रखा गया वो वेब रखा गया। तो वेब पेज बेसिकली हमारे पास एक ऐसा
टेक्निक है जिसके थ्रू हम क्या करते हैं, अपनी इंफॉर्मेशन को इंटरनेट के ऊपर शेयर करते हैं। तो बेसिकली वेब पेज को डिज़ाइन करने के लिए हमारे पास जो लैंग्वेज यूज़ होती है वो बेसिकली बहुत सारी लैंग्वेजेस यूज़ होती हैं, लेकिन वेब पेज को जो डिज़ाइन करने का स्टैंडर्ड लैंग्वेज है वो है हमारे पास HTML, हाइपर टेक्स्ट मार्कअप लैंग्वेज। अब देखें, जिस तरीके से कोई भी आप घर बनाते हैं, कोई भी घर बनता है, तो घर बनने के लिए अलग से मटेरियल यूज़ होता है, घर को डिज़ाइन करने के लिए अलग से मटेरियल यूज़ होता है, और उसके बाद घर के अंदर कोई इंटरेक्शन आप करते हैं तो उसके लिए आप अलग से मटेरियल यूज़ करते हैं। इसी तरीके से जब भी हम किसी वेब पेज को बनाते हैं तो सिर्फ HTML को यूज़ नहीं करते, बल्कि बहुत सारी प्रोग्रामिंग्स होती हैं उनको हम मिला के जो है वो अपने वेब पेज को क्रिएट करते हैं। अब जिस तरीके से घर को बनाना है तो उसके लिए आपको क्या चाहिए, ईंटें चाहिए, सीमेंट चाहिए, ठीक है, बजरी चाहिए, इन चीज़ों से आप दीवारें बनाते हैं, इन चीज़ों से आप छत बनाते हैं। अब जब घर बन जाता है पूरा, तो जब आप घर को डिज़ाइन करते हैं तो सबसे पहले घर के ऊपर आप कलर करवाते हैं, तो कलर करने के लिए आप पेंट का यूज़ करते हैं, तो पेंट के सर थ्रू कलर आप कैसे? घर को जो है, जी नरेंद्र आप कुछ कह रहे थे या गलती से आपका माइक अनम्यूट हो गया। तो जिस तरीके से बेटा आप अपने घर को डिज़ाइन करते हैं बाय यूजिंग पेंट, तो इस तरीके से HTML के थ्रू जो है वो हम अपने सिर्फ और सिर्फ वेब पेज के जो एलिमेंट्स हैं उनको क्रिएट करते हैं। जैसे कि हेडिंग हो गई, हेडिंग हम बनाएंगे किसके थ्रू, HTML के थ्रू। टेबल बनेगी तो टेबल आपकी बनेगी HTML के थ्रू। इसी तरीके से जितनी भी चीज़ें वेब पेज के अंदर बनेगी वो आपकी HTML के थ्रू बनेगी। उसके बाद जब आप उसे डिज़ाइन करेंगे, उसे अच्छा सा लुक देना चाहते हैं, उसको अच्छा सा लेआउट देना चाहते हैं, तो फिर उसके लिए जो है वो आप यूज़ करते हैं CSS को। CSS बेसिकली आपका फुल फॉर्म है कास्केडिंग स्टाइल शीट। तो कास्केडिंग स्टाइल शीट अलग से कोई लैंग्वेज नहीं है, लेकिन ये यूज़ होती है सिर्फ और सिर्फ HTML के अंदर। HTML में आप इसको यूज़ करते हैं। तो HTML और CSS मिलके जो है उसके अंदर आपकी वेब पेज को बनाया जाता है और उसको डिज़ाइन किया जाता है। आजकल बेटा हमारे पास बेसिकली यूज़ होती है जिसको हम कहते हैं बूटस्ट्रैप। बूटस्ट्रैप बेसिकली कुछ भी नहीं है, बूटस्ट्रैप आपकी CSS की लाइब्रेरी है। मतलब CSS को यूज़ करते हुए, CSS की सारी फंक्शनैलिटीज को यूज़ करते हुए उन्होंने एक लाइब्रेरी बनाई हुई है जिसके अंदर सिर्फ CSS अप्लाई होती है, फंक्शन बने हुए हैं, हम जस्ट उन फंक्शन को कॉल करते हैं और वो डिज़ाइनिंग हमारे वेब पेज के ऊपर अप्लाई हो जाती है। तो बेसिकली जिस तरीके से जावा स्क्रिप्ट है और जेक्यूरी है, जेक्यूरी आपकी जावा स्क्रिप्ट की लाइब्रेरी है, इसी तरीके से CSS आपकी डिज़ाइनिंग के लिए प्रोग्रामिंग यूज़ होती है, और बूटस्ट्रैप बेसिकली क्या है, उसकी लाइब्रेरी है। मतलब बने बनाए फंक्शंस उसमें बना दिए गए हैं, हमें जस्ट वो कोड दोबारा से रिपीट नहीं करना पड़ता, हम जस्ट उस फंक्शन को कॉल करते हैं और वो डिज़ाइनिंग हमारे उस एलिमेंट के ऊपर अप्लाई हो जाती है। ठीक है बेटा, मैं आपको बोर नहीं करना चाहता, हम स्टार्ट करते हैं प्रैक्टिकल वर्क। तो देखें बेटा, एडिटर आप कोई भी यूज़ कर सकते हैं, जो एडिटर आप चाहें। अगर आपके पास कोई एडिटर नहीं है तो आप नोटपैड के ऊपर भी अपनी कोडिंग कर सकते हैं, लेकिन जो रिकमेंडेड मेरे हिसाब से जो एडिटर है वो है आपके पास विजुअल स्टूडियो कोड। विजुअल स्टूडियो कोड के अंदर आप अपनी वेब डिज़ाइनिंग करेंगे तो बहुत ही प्लगइन्स आपको मिलते हैं जिसके अंदर हमें ज़्यादा कोड नहीं करना पड़ता, हम बहुत ही छोटे कोड से अपनी वेबसाइट को डिज़ाइन करते हैं। तो उसके अंदर हर चीज़ हमें लिखने की ज़रूरत नहीं पड़ती, उसके अंदर बहुत सारे प्लगइन्स हैं, तो वो मैं प्लगइन्स भी आपको बताऊंगा कि हम किस तरीके से प्लगइन्स डाउनलोड करते हैं विजुअल स्टूडियो कोड के अंदर। तो विजुअल स्टूडियो कोड इज द बेस्ट ऑप्शन फॉर वेब डिज़ाइनिंग या कोई भी वेब प्रोग्रामिंग है, तो उसके लिए हमारे पास जो विजुअल स्टूडियो कोड होते हैं वो बहुत ही अच्छा ऑप्शन होता है। नोटपैड के थ्रू भी कर सकते हैं बिल्कुल। देखिए बेटा, नोटपैड के थ्रू अगर हम करने जाएंगे तो हमें सारी चीज़ें जो हैं वो बिल्कुल लिखनी पड़ेंगी, बिल्कुल स्टार्टिंग से वो चीज़ें आप लिखते हैं। तो देखें, वेब डिज़ाइनिंग के लिए आपके पास कौन सी चीज़ की ज़रूरत होगी, आपके कंप्यूटर में कौन सी चीज़ें इंस्टॉल करनी होगी। तो देखें, आपको बेसिकली कंप्यूटर में कोई भी चीज़ इंस्टॉल करने की ज़रूरत नहीं है,
लेकिन अगर आपको विजुअल स्टूडियो कोड चाहिए, उसमें आप वेब डिजाइनिंग करना चाहते हैं, तो फिर उसके लिए आपको विजुअल स्टूडियो कोड की जरूरत पड़ेगी। अदरवाइज जो है, हमें कोई भी सॉफ्टवेयर या कोई भी ऐसी चीज की जरूरत नहीं होती। जैसे कि कोई प्रोग्रामिंग लैंग्वेज होती है, तो सबसे पहले हम उसे इंस्टॉल करते हैं, उसका SDK। तो यहाँ पे कोई भी SDK आपको डाउनलोड करने की जरूरत नहीं होती, कोई भी लाइब्रेरी डाउनलोड करने की जरूरत नहीं होती। ये सारी चीजें आपके कंप्यूटर के अंदर, ऐसा समझ लें कि बिल्ट इन है। तो रिक्वायरमेंट जस्ट ये है कि आपके कंप्यूटर के अंदर ब्राउजर होना चाहिए, ठीक है। आजकल गूगल क्रोम जो है वो सबके पास होता है। अगर गूगल क्रोम नहीं है तो इंटरनेट एक्सप्लोरर तो हर किसी कंप्यूटर में होता है। उसके बाद अगर हमें कोड राइट करना है, तो उसके लिए आपको कोई एडिटर चाहिए, या तो नोटपैड होगा। अगर आप एडवांस लेवल पे प्रोग्रामिंग करते हैं, तो फिर उसके लिए फिर आप अपने विजुअल स्टूडियो कोड को यूज़ करते हैं। तो इस तरीके से जो है वो हम अपनी वेब डिज़ाइनिंग कर सकते हैं। तो बेसिकली हमने यहाँ पे विजुअल स्टूडियो कोड यूज़ करेंगे। हम उसको यूज़ करते हुए, हम अपनी रेस्पॉन्सिव वेबसाइट और बूटस्ट्रैप को यूज़ करते हुए हम अपनी वेब डिज़ाइनिंग को स्टार्ट करेंगे। जी बिल्कुल बेटा, विजुअल स्टूडियो कोड आपका सिर्फ और सिर्फ डिज़ाइनिंग के लिए एक्सपर्ट नहीं है। आप जो है वो बेसिकली डेवलपमेंट पर्पस के लिए ये बेस्ट है, क्योंकि इसके अंदर एडवांटेज सिर्फ यही होता है कि इसके अंदर एक्स्ट्रा जो प्लगइन्स हैं वो हम डाउनलोड कर सकते हैं। तो देखिए बेटा, ये सिंपल हमारे पास विजुअल स्टूडियो कोड है, ठीक है। अब सबसे पहले आप क्या करते हैं, जब भी आप वेब पेज बनाते हैं या वेबसाइट बनाते हैं, तो सबसे पहले आप अपना एक फोल्डर बना देते हैं, और इस फोल्डर को कोई भी नाम देते हैं, जैसे कि हमने नाम दे दिया माय साइट। अब बेटा, इस वेबसाइट के अंदर बेसिकली हम क्या करते हैं, अलग अलग से फोल्डर बना देते हैं, ताकि जितने भी पेजेस हैं वो सेपरेट हो जाएं आपकी दूसरी चीज़ों से। जैसे कि CSS है, तो CSS का आपने अलग से फोल्डर बना दिया। इसी तरीके से अगर आपके पास जावा स्क्रिप्ट है, तो जावा स्क्रिप्ट का आपने अलग से फोल्डर बना दिया। इसी तरीके से आपके पास इमेजेस हैं आपकी वेबसाइट में, तो आपने क्या किया, इमेजेस का अलग से फोल्डर बना दिया। तो इस तरीके से आपके पास वीडियोस हैं, तो वीडियोस का अलग से फोल्डर बनाएंगे। अब यहाँ पे आपको HTML का पेज क्रिएट करना है, तो सिंपल आप विजुअल स्टूडियो कोड में जाएंगे, और यहाँ पे आप एक न्यू फाइल क्रिएट करेंगे। फाइल में जाएंगे और न्यू फाइल, ठीक है। तो बेसिकली ये हमारी न्यू फाइल क्रिएट हो गई। अब देखें, विजुअल स्टूडियो कोड में अगर आप चाहते हैं कि आप अपना ज़्यादा कोड ना लिखें और चीज़ें जो हैं वो ऑटोमेटिक आपकी इंक्लूड होती जाए, तो उसके लिए हमें इसके अंदर, टर्मिनल्स के अंदर जो है कुछ प्लगइन्स डाउनलोड करने पड़ते हैं। तो प्लगइन डाउनलोड करने के लिए, जैसे कि वेब डिज़ाइनिंग के जो प्लगइन्स हैं वो मैं आपको बता देता हूँ। तो प्लगइन कैसे डाउनलोड होते हैं, आप रन में जाएं, और रन में जाने के बाद इंस्टॉल एडिशनल जो भी डिबगर लिखा हुआ है। अब यहाँ पे सबसे पहले हमें डाउनलोड करना है HTML के स्निप्स को, ठीक है। तो HTML स्निप्स क्या है, मतलब हमें कोड पूरा लिखने की ज़रूरत नहीं है, जस्ट उसका एक शॉर्ट फॉर्म लिख देंगे तो हमारे पास कंप्लीट कोड आ जाता है, ठीक है। तो जिस तरीके से यहाँ पे एक एग्जांपल दिया दिया जा रहा है, कि जिस तरीके से आप हेड लिखते हैं, टाइटल लिखते हैं, तो ये ऑटोमेटिक सारी चीज़ें आपकी इम्प्लीमेंट हो जाती हैं। तो सबसे पहले हमने इस HTML स्निप्स को डाउनलोड किया, इंस्टॉल किया। छोटा सा 1-2 MB का ये होता है, और ये जल्दी इंस्टॉल हो जाता है, ठीक है। इंस्टॉल हो गया, उसके बाद दूसरा आपने क्या करना है, इसके अंदर Bootstrap 4 अगर आप इस्तेमाल कर रहे हैं, या Bootstrap 3, या जो भी आप यूज़ करते हैं, उसका आपने स्निप डाउनलोड करना है। तो यहाँ पे मैं Bootstrap 4 को यूज़ करूँगा, तो इस वजह से हम इसमें Bootstrap 4 स्निप्स को डाउनलोड करते हैं, ठीक है। तो ये दो चीज़ें हमने इसके अंदर इंस्टॉल कर ली, ठीक है। तो ये बिल्कुल ही छोटे से प्लगइन्स होते हैं। इस तरीके से हर प्रोग्रामिंग का स्निप्स आपको विजुअल स्टूडियो कोड के अंदर मिल जाता है। अगर आप एंगुलर जेस के ऊपर काम करते हैं, तो उसके स्निप्स भी आपको मिल जाएंगे। इसी तरीके से लारावेल के ऊपर काम कर रहे हैं, उसके स्निप्स मिल जाते हैं। तो इस वजह से जो है ये बहुत ही आपके पास सूटेबल एडिटर माना जाता है, क्योंकि इसके अंदर ये प्लगइन्स इंस्टॉल हो जाते हैं।
इसी तरीके से हमारे पास कुछ ऐसे एडिटर्स हैं जिसमें ये सिनेप्स डाउनलोड नहीं होते, तो हमें कोड जीरो से स्टार्ट करना पड़ता है। तो यहाँ पे सबसे पहले HTML का जो सिंटैक्स होगा वो आप सबको पता है कि HTML का सिंटैक्स क्या होता है, कि सबसे पहले आपके पास डॉक टाइप लिखा हुआ होता है। डॉक टाइप बेसिकली रिप्रेजेंट करता है आपके डॉक्यूमेंट के टाइप को, कि आपके डॉक्यूमेंट का टाइप क्या है। ठीक है, अगर आप यहाँ पे डॉक टाइप HTML लिखते हैं तो इसका मतलब आप यूज कर रहे हैं HTML5 को। बेसिकली इस सिंटैक्स को अगर आप फॉलो नहीं करते तब कोई मसला नहीं होता, ब्राउजर ऑटोमेटिक आपकी प्रोग्रामिंग को समझ जाता है कि आप कौन सी प्रोग्रामिंग करते हैं। तो इसमें ये मेंशन करने की ज़रूरत नहीं होती कि आप डॉक टाइप डिफाइन करें या ना करें, लेकिन एक स्टैंडर्ड है, उस स्टैंडर्ड को फॉलो करते हुए ये सारी चीज़ें जो हैं वो आप डिफाइन करते हैं। तो सबसे पहले आपके पास डॉक टाइप होता है और उसमें जस्ट HTML लिखा हुआ होता है, तो इसका मतलब ये है कि आप HTML5 के ऊपर काम कर रहे हैं। तो सबसे पहले मैं इसको सेव कर देता हूँ, जो हमने फोल्डर बनाया था उस लोकेशन के अंदर हमने इसको सेव किया। वेबसाइट के अंदर बेटा जब भी आपका होम पेज होता है उस होम पेज को हम इंडेक्स का नाम देते हैं। तो जब भी आप index.html देखते हैं, यहाँ पे सिंपल हमने लिख दिया index.html, तो इसको बेसिकली आप HTML कर दें और एक्सटेंशन ना लगाएं, जस्ट हमने सेव किया। तो ये जो index.html है, जैसे ही आप इसको नाम देंगे तो यहाँ पे इसका जो आइकन होगा वो आपके ब्राउजर का आइकन हो जाएगा। इसके अंदर माइक्रोसॉफ्ट एज जो ब्राउजर है उसका आइकन इसमें क्रिएट हो गया है। तो सिंपल मैं क्या कर रहा हूँ, ब्राउजर के ऊपर ये पेज मैं आपको चला के दिखाता हूँ और इस पेज में अभी कुछ भी नहीं होगा, तो जस्ट एक एम्प्टी पेज होगा जो कि आपको नजर आएगा। ठीक है, तो मुझे क्रोम पे चलाना था तो इस वजह से मैंने ड्रैग करके क्रोम के ऊपर ड्रॉप किया। तो मिनट, तो देखें बेटा ये बिल्कुल एम्प्टी पेज है, ऊपर index.html लिखा हुआ है और इसके अंदर कुछ भी नहीं है, सारी चीजें आपकी एम्प्टी है। तो सबसे पहले आपने अपने डॉक टाइप को रखना होता है, अगर आप नहीं रखते तो कोई मसला नहीं है, डायरेक्ट आप यहाँ पे H1 लिख के Heading 1 वेलकम टू IEEE वेबिनार। ठीक है, तो अगर आप डायरेक्ट लिखते हैं तब भी कोई मसला नहीं होता, तब भी कोई आपके कोड के अंदर एरर नहीं आता। तो सबसे जो आसान प्रोग्रामिंग है वो हमारे पास HTML होती है, वेब डिज़ाइनिंग होती है, तो इसके अंदर इतने ज़्यादा एरर्स नहीं आते, इतने ज़्यादा इसके ऊपर रिस्ट्रिक्शन फॉलो नहीं होती, कैपिटल केस स्मॉल केस कोई फर्क नहीं पड़ता। ठीक है, तो इस वजह से ये बहुत ही आसान प्रोग्रामिंग है आपकी प्रोग्रामिंग लैंग्वेज के अंदर, लेकिन जो स्टैंडर्ड है उस स्टैंडर्ड को अगर आप फॉलो करते हैं तो ठीक है, अगर आप नहीं करते तो कोई मसला नहीं आता। अब जब भी आपका वेब पेज होता है वो दो हिस्सों में डिवाइडेड होता है, एक आपके पास हेड होता है और दूसरा हमारे पास बॉडी होती है। अब बेसिकली हेड क्या होता है, बॉडी क्या होती है, हेड के अंदर बेसिकली हम अपनी डिजाइनिंग का कोड करते हैं या जावास्क्रिप्ट का कोड करते हैं या कोई मेटा डेटा होता है उसका कोड करते हैं, और बॉडी जो होती है वो बेसिकली आपके पेज को रिप्रेजेंट करती है, कि जो चीज़ें आपको पेज के अंदर लिखनी है, जो चीज़ें आपको पेज के अंदर शो करवानी है, वो सारी चीज़ें हम जो है वो बॉडी के अंदर राइट करते हैं। तो हेड के अंदर बेसिकली आपका जैसे टाइप हो गया या इस तरीके से CSS की कोडिंग हो गई, इस तरीके से जावास्क्रिप्ट की कोडिंग हो गई, तो उसके लिए हम अपने हेड को यूज़ करते हैं और बॉडी हम यूज़ करते हैं अपने वेब पेज को। तो बॉडी के अंदर जितनी भी चीज़ें होंगी मतलब वो आपके वेब पेज के अंदर होगी, लेकिन अगर हम बॉडी से बाहर जाके भी कुछ लिखते हैं, जैसे कि हमने H2 लिखा और हमने नाम दे दिया वेलकम टू द बेस्ट, अब देखें बॉडी से हमने बाहर लिखा तो देखें ये फिर भी यहाँ पर आ रहा है, तो इतने स्ट्रिक्ट रूल यहाँ पे अप्लाई नहीं होते। तो हालांकि ये बॉडी के अंदर होना चाहिए था लेकिन हमने इसको बॉडी के बाहर रखा है, फिर भी ये बिल्कुल सही आउटपुट दे रहा है, कोई आपको एरर नहीं देगा। लेकिन जो स्टैंडर्ड है उस स्टैंडर्ड को आपने फॉलो करना है, अगर आप स्टैंडर्ड को फॉलो नहीं करेंगे तो जो चीज़ें हैं वो फिर आपको समझेंगे कि आपको कोडिंग नहीं आती। ठीक है, तो इस तरीके से वैसे तो कोई
एरर नहीं आता, इसमें कोई भी आपको एरर नजर नहीं आएगा। तो मतलब रूल्स को अगर आप फॉलो नहीं करते तो एरर कुछ भी नहीं आएगा। एरर तब आएगा जब आपने किसी टैग को सही से नहीं लिखा, जैसे कि टेबल का टैग है और यहाँ पे आपने कुछ और लिख दिया, स्पेलिंग गलत लिख दी, ठीक है। तो इस तरीके से अगर आप लिख देंगे तब जाके उसके अंदर मसला होगा, अदरवाइज अब यहाँ पे भी एरर वगैरह शो नहीं होगा, जो टैग नहीं है उसका आउटपुट नहीं आएगा, ठीक है। तो HTML के अंदर जो रिस्ट्रिक्शन है वो बहुत ही कम है। अगर आप कैपिटल को स्मॉल में लिख देते हैं, स्मॉल को कैपिटल में लिख देते हैं, बॉडी से बाहर अगर आप कोई टैग डिफाइन कर देते हैं तो उसमें ज़्यादा कोई इश्यू नहीं आता। इश्यू तब आता है जब हम अपने टैग का नाम गलत लिख देते हैं या कोडिंग गलत लिख देते हैं और उसमें सिर्फ वही लाइन इफेक्ट होगी जिसमें गलती है। अब जैसे कि सपोज यहाँ पे मैं लिख रहा हूँ H200, अब H200 का कोई टैग ही नहीं है, ठीक है। तो जब उसको ये टैग नहीं मिलेगा तो फिर भी ये वेलकम टू ज़ेबिस्ट आपका प्रिंट होगा, लेकिन इन द फॉर्म ऑफ पैराग्राफ, ये पैराग्राफ के फॉर्मेट में प्रिंट होगा, ठीक है। तो इस तरीके से कोई टैग अगर HTML के अंदर उसको समझ में नहीं आता या गलत टैग आप डिफाइन कर लेते हैं तो वो उसको एज ए पैराग्राफ सिलेक्ट करके सिंपल नॉर्मल फॉर्मेट में वो आपको यहाँ पे प्रिंट करके देगा, ठीक है। अब इस तरीके से यहाँ पे डिजाइनिंग के लिए हम यूज करते हैं CSS। तो CSS कैसे यूज की जाती है, हम स्टाइल लगाते हैं, स्टाइल लगाने का बाद टैग का नाम, जैसे कि मुझे H1 को फॉर्मेट करना है, क्या करना है, आपने H1 का फॉन्ट साइज चेंज करना है तो आपने लिखा फॉन्ट साइज 40 पिक्सल, ठीक है। तो इस तरीके से आपने 40 पिक्सल लिखी तो इसकी जो साइज हो गई वो 40 पिक्सल हो गई। इस तरीके से अगर मैं इसकी साइज लिख देता हूँ 90 पिक्सल तो इसकी जो साइज क्या होगी वो हो जाएगी 90 पिक्सल। तो अब अगर इन चीज़ों से हम अपनी वेबसाइट को बनाने जाएंगे तो हमें बहुत ज़्यादा टाइम लगेगा। CSS को यूज़ करते हुए, HTML को यूज़ करते हुए अगर हम अपनी वेबसाइट को बनाना स्टार्ट करेंगे तो डिज़ाइनिंग के लिए भी हमें बहुत सारा कोड लिखना पड़ेगा, और इसी तरीके से बाकी जो चीज़ें हम बनाते हैं वो तो आपकी बनेगी। तो इस कोडिंग से बचने के लिए कि चीज़ें हम बार बार रिपीट करें, CSS का कोड हम ज़्यादा राइट करें, तो इन चीज़ों से बचने के लिए हम यूज़ करते हैं बूटस्ट्रैप। तो बूटस्ट्रैप के अंदर जो कोड होता है, जैसे कि आपके पास एक अच्छा सा बॉक्स बना हुआ है, ठीक है, और उस बॉक्स के अंदर आप अलर्ट मैसेज बॉक्स शो करवाना चाहते हैं तो अलर्ट मैसेज बॉक्स आप CSS को यूज़ करते हुए भी बना सकते हैं। जैसे कि सपोज अगर मैं इसको अलर्ट मैसेज बॉक्स बनाना चाहूँ तो इसमें मुझे बहुत ज़्यादा कोडिंग करनी पड़ेगी। आपने इसको बैकग्राउंड अप्लाई करना होगा, बैकग्राउंड कौन सा होना चाहिए, रेड होना चाहिए, विड्थ कितनी होनी चाहिए, हाइट कितनी होनी चाहिए। सपोज करेंगे हाइट हमने रख दी 100 पिक्सल, ठीक है, हाइट की स्पेलिंग मिस्टेक है शायद। तो इस तरीके से जो चीज़ें हैं वो आपको खुद से डिफाइन करनी होगी। इसी तरीके से अगर आप इसमें पैडिंग अप्लाई करना चाहते हैं, स्पेस जिसे हम कहते हैं, पैडिंग हमने लिख दिया 20 पिक्सल, तो ये पूरा फॉर्मेट हमें खुद से बनाना होगा। इसी तरीके से टेक्स्ट आपका सेंटर में होना चाहिए, टेक्स्ट अलाइन सेंटर आपने सेंटर कर दिया, तो इतनी देर के बाद जाके आपका ये सपोज कर लें कि एक अलर्ट मैसेज बॉक्स बन गया। लेकिन बूटस्ट्रैप के अंदर जैसे कि अलर्ट है तो अलर्ट की पूरी कोडिंग बनी हुई है, आपको ये कोडिंग करने की ज़रूरत नहीं होती। नेविगेशन बार बनाना है उसकी पूरी कोडिंग पहले से ही होती है, आपको करने की ज़रूरत नहीं होती। तो होता CSS का कोड ही है, ठीक है, बूटस्ट्रैप कोई अलग से प्रोग्रामिंग नहीं है, वो CSS ही है, उसकी लाइब्रेरी है, उसमें बने बनाए फंक्शंस हैं। तो ये सारे फंक्शंस आपको उसमें पहले से ही बिल्ट इन मिलते हैं, जस्ट आप उनको यूज करते हैं और इसी तरीके से उनके ऊपर जावास्क्रिप्ट भी अप्लाइड होती है, ठीक है। तो वो सारी चीज़ें आपको बनी बनाई मिलती हैं और जस्ट हम क्या करते हैं, उन फंक्शन को यूज़ करते हैं और उन फंक्शंस को यूज़ करते हुए हम अपना सारा काम परफॉर्म करते हैं। तो इसीलिए हम यहाँ पे भी जो डिज़ाइनिंग करेंगे वो बिल्कुल CSS को यूज़ नहीं करेंगे, क्योंकि अगर CSS को यूज़ करेंगे, सिंपल CSS को, तो हमें बहुत ज़्यादा टाइम लगेगा। और जस्ट मुझे बताना होगा कि फॉन्ट कलर का क्या मतलब है, कलर का क्या मतलब है, पेडिंग का क्या मतलब है, ट्रांजिशन का क्या मतलब है, ठीक है।
अगर एनिमेशन करनी है तो ट्रांजेक्शन कैसे यूज करेंगे, तो जस्ट मुझे ये चीजें बतानी पड़ेगी। तो हम CSS, सिंपल CSS को यूज नहीं करेंगे, हम CSS को यूज करेंगे लेकिन वो हमारी कौन सी होगी, बूटस्ट्रैप होगी। तो बूटस्ट्रैप को यूज करते हुए इंशाल्लाह जितना हो सका हम अपनी वेबसाइट डिजाइनिंग को देखेंगे कि किस तरीके से हम अपनी वेबसाइट को डिजाइन करते हैं। अब CSS बेसिकली एक लाइब्रेरी है, उसके अंदर बनी बनाई कोडिंग है। तो वो कोडिंग या तो आप डाउनलोड करेंगे, या तो डायरेक्ट आप डाउनलोड करने की जरूरत नहीं है, आप डायरेक्टली उस कोडिंग को अपने प्रोजेक्ट के अंदर इंक्लूड कर दें। इंक्लूड करने के बाद वो कोडिंग डायरेक्ट ऑनलाइन आपकी वेबसाइट के अंदर अटैच हो जाएगी। लेकिन ऑनलाइन के अंदर मसला ये होता है कि फर्स्ट टाइम के ऊपर जब आप अपने वेब पेज को लोड करते हैं, चलाते हैं, तो वो वेबसाइट में जाके उस लाइब्रेरी को जो है वो अपलोड करता है, डाउनलोड करता है, तो उसमें थोड़ा सा टाइम लगता है, इतना ज़्यादा भी नहीं लगता, बिल्कुल कम टाइम लगता है। तो सबसे पहले बूटस्ट्रैप, अब बूटस्ट्रैप के बहुत सारे वर्जन हैं, बूटस्ट्रैप 3 है, बूटस्ट्रैप 4 है, लेटेस्ट जो है वो हमारी बूटस्ट्रैप 4 है। तो सबसे पहले अगर आप बूटस्ट्रैप को यूज करना चाहते हैं तो आप बूटस्ट्रैप का CDN या बूटस्ट्रैप को डाउनलोड करेंगे। तो आपको हजारों वेबसाइट्स मिल जाएंगी जहां पे आपको बूटस्ट्रैप का CDN मिलेगा। तो बेसिकली यहाँ पे हमने लिख दिया बूटस्ट्रैप 4 CDN। ठीक है बेटा, तो ये पहली वेबसाइट है, यहाँ से आप इसके CDN को डाउनलोड कर लें, फेच कर लें, या आप जो है मैं आपको एक ऐसी वेबसाइट बताता हूँ जिसमें बूटस्ट्रैप का ट्यूटोरियल भी है। तो बूटस्ट्रैप 4 CDN यहाँ पे आप लिख दें W3 School। ठीक है, इसके अंदर आपको ट्यूटोरियल भी मिल जाएगा, सारी चीज़ें आपको बताएगा कि क्लासेस होती हैं, जस्ट आपको क्लासेस के नाम याद रखने हैं कि ये क्लास किस लिए यूज़ होगी, ये क्लास किस लिए यूज़ होगी। तो ये सारी क्लासेस हैं, ठीक है, ये जितनी भी हैं जस्ट क्लासेस हैं, क्लासेस का नाम ऐड कर रहा है और सारी चीज़ें आपकी क्रिएट हो रही हैं। ठीक है, तो यहीं से मैं इसका CDN उठाता हूँ, किसी एग्जाम्पल में से इसका CDN मैं उठा लेता हूँ, कलर में से उठा लेते हैं बूटस्ट्रैप 4। बेटा यहाँ पे ट्राई एट योर सेल्फ, तो इसका कोड आ जाएगा, और कोड में जो हेड के अंदर चीज़ें हैं, अब हेड के अंदर ये 4 लिंक है, एक आपके पास CSS का लिंक है और बाकी जो 3 है ये बेसिकली आपके जावास्क्रिप्ट की लाइब्रेरी है और jQuery के लिंक्स हैं। तो ये जो 4 लिंक्स हैं मेटा के बाद, आपके ये जो 4 लिंक्स हैं आपने इनको कॉपी करना है। ठीक है, कॉपी किया और अपने पेज के ऊपर आपने हेड के ऊपर क्या कर दिया, पेस्ट कर दिया। ठीक है, तो ये बेसिकली हमारी, ऐसा समझ लें कि आपके वेब पेज के अंदर बूटस्ट्रैप जो है वो इंक्लूड हो गई, अब आप अपने वेब पेज के अंदर बूटस्ट्रैप यूज कर सकते हैं। तो बूटस्ट्रैप कैसे पता चलेगा कि बूटस्ट्रैप हमारी अप्लाई हुई या नहीं हुई, तो जस्ट मैं यहाँ पे बूटस्ट्रैप, सपोज करें कि हमें अलर्ट मैसेज बॉक्स बनाना है, मैंने अलर्ट मैसेज बॉक्स को बना दिया और उसको मैंने सक्सेस किया, और यहाँ पे मैंने लिख दिया वेलकम टू ज़ाइबिस। ठीक है, इस तरीके से एक डिव आपके पास बन जाएगी और उसके ऊपर जस्ट क्लासेस होंगी, अलर्ट अलर्ट आपकी क्लास है और अलर्ट सक्सेस एक दूसरी क्लास है। ठीक है, तो रोल क्या है इसका, अलर्ट है बेसिकली, अगर आप रोल नहीं लिखते तो इसका कोई ज़्यादा इसके ऊपर इफेक्ट नहीं होता, ये बेसिकली आपके जावा स्क्रिप्ट के ऊपर है, जब हम फंक्शनैलिटी करते हैं तब इसका मेन रोल होता है, लेकिन अभी इसका कोई काम नहीं है डिजाइनिंग के अंदर। तो सिंपल मैंने यहाँ पे अलर्ट मैसेज बॉक्स लिखा, मैं दोबारा से बताता हूँ तो किस तरीके से मैंने इसको क्रिएट किया। मैंने लिखा बी, फिर डैश का साइन, और यहाँ पे मैंने लिखा अलर्ट। ठीक है, और इसको मैंने इंटर किया। इंटर करने के बाद ये बेसिकली आपके कलर्स हैं, प्राइमरी, सेकेंडरी, डेंजर, वार्निंग, इन्फो, लाइट, डार्क, ये बेसिकली कलर्स हैं। अभी मैं इसको सक्सेस पे लिख रहा हूँ और यहाँ पे मैं कोई भी मैसेज लिख देता हूँ वेलकम टू ज़ाइबिस, और इसको हमने सेव किया और यहाँ पर आए दोबारा से अपनी वेबसाइट के ऊपर। तो यहाँ पे मैंने इसे रिफ्रेश किया, तो देखिए बेटा इस तरीके से हमारा एक अच्छा सा जो बॉक्स है वो क्रिएट हो गया। ठीक है, जिसके ऊपर वेलकम टू ज़ाइबिस लिखा हुआ है और ये एक बॉक्स है,
अगर आप इसकी साइज इंक्रीज करना चाहते हैं तो फिर वो ही आप अपने बूटस्ट्रैप को यूज सीएसएस को यूज करते हुए आप इसकी जो साइज है वो इंक्रीज कर सकते हैं अपने हिसाब से। अब इसके अंदर जो है जैसे कि सक्सेस है इसी तरीके से डेंजर है। डेंजर आपका रेड कलर का होता है, मैंने इसको डेंजर कर दिया तो आप देखेंगे इसके कलरिंग के अंदर इसकी चेंजेस आती जाएंगी। तो ये बहुत सारी क्लासेस बनी बनाई आपको मिल रही है, ठीक है। तो जस्ट आपको याद रखना है कि कौन सी क्लास का काम क्या है, कौन सी क्लास का जो कलर है वो क्या है। अब सीएसएस को हम भूल जाते हैं, ठीक है। तो सीएसएस अप्लाई करने की जरूरत नहीं है, बैकग्राउंड कलर चेंज करना है तो मैं क्या यूज करूंगा, ठीक है। लेकिन ये सारी चीजें अगर आपको पता होगी तब जाके आप इसमें मॉडिफिकेशन कर सकते हैं। तो हमें बहुत जगह पे जरूरत पड़ती है कि जो बनी बनाई चीज है उसको जो है हम मॉडिफाई करें। अगर ऐसा ही होता तो जितनी भी वेबसाइट्स होती हैं तकरीबन वो सेम होती हैं। अगर जो बूटस्ट्रैप को यूज कर रही होती तो वो तकरीबन सेम होती हैं, लेकिन नहीं है। हर वेबसाइट के अंदर अपना एक कलरिंग है तो वो बेसिकली इस बूटस्ट्रैप को मॉडिफाई करते हैं। अब सपोज करें कि बाकी सारी चीजें ठीक है, आपको इस फॉन्ट का जो कलर है वो चेंज करना है, ठीक है, तो फिर लाजमी आप इसमें अलग से सीएसएस यूज करेंगे। जैसे कि मैंने यहाँ पे स्टाइल, बेसिकली ये सीएसएस अप्लाई करने के लिए है। किसके ऊपर सीएसएस अप्लाई करना चाहते हैं, इस डिव के अंदर, ठीक है। और इस डिव को आपने कोई आईडी दे दी, आईडी इक्वल टू माय डिव, या कोई भी आईडी आप देना चाहते हैं वो दे सकते हैं। अब मैं ये चाह रहा हूँ कि इस माय डिव के अंदर जो भी टेक्स्ट है उसका जो कलर है वो फॉन्ट कलर चेंज हो, बाकी सारी चीजें ओके है। तो उसके लिए सबसे पहले अगर आईडी आप डिफाइन करते हैं तो हैश का सिंबल लगाते हैं, हैश मैंने यहाँ पे लिख दिया डिव। और उसके बाद इसमें दो चीजें मैं अप्लाई करता हूँ। सबसे पहले कलर, कलर हम सपोज करेंगे इसका रख देते हैं ब्राउन कर देते हैं, और इसी तरीके से इसकी जो टेक्स्ट अलाइनमेंट है वो मैं सेंटर कर देता हूँ। तो देखें इसका कलर आपके पास ब्राउन हो गया। इसी तरीके से इसका जो साइज है वो हम बढ़ाना चाहते हैं, हमने कर दिया 70 पिक्सल, तो इसका जो साइज है वो हमारे पास 70 पिक्सल आ जाएगा। तो इस तरीके से जो है वो काफी चीजें हमें चेंज करनी पड़ती हैं। जब तक आप चेंज नहीं करते तब तक जो है आप उसमें मॉडिफिकेशन नहीं कर सकते। तो मॉडिफिकेशन के लिए लाजमी उसमें फिर आप अपनी सीएसएस को यूज करेंगे। तो ये दोनों चीजें हम अप्लाई करते हैं, बूटस्ट्रैप भी अप्लाई करते हैं ताकि काफी चीजें हमें रिपीट ना करनी पड़े, और हम सीएसएस अप्लाई करते हैं ताकि उसमें हम अपनी खुद की मॉडिफिकेशन कर सकें, ठीक है। तो अब आप इसकी लाइब्रेरी में जाके इसमें चेंजेस नहीं करते। अगर आपने इसमें कोई और चीज अप्लाई करनी है अपनी मर्जी से तो फिर आप उसमें अपनी एक्सटर्नल सीएसएस यूज करते हैं और वो अप्लाई करेंगे। तो इस तरीके से जो है वो बेसिकली हम अपने वेब पेज को डिजाइन करते हैं, बहुत सारी चीजें हम इसमें डिजाइन करते हैं। तो अब बूटस्ट्रैप के अंदर सबसे पहले अगर हमें रेस्पॉन्सिव वेबसाइट बनानी है, रेस्पॉन्सिव वेबसाइट कैसे बनती है? रेस्पॉन्सिव वेबसाइट क्या होती है कि आपके स्क्रीन की साइज को देखते हुए अपने कंटेंट को ऑटोमेटिक फिट करती है। जैसे कि हमारे पास हमारी वेबसाइट्स होती हैं जो कि मोबाइल में चलती हैं और कंप्यूटर में चलती हैं, लेकिन उनका जो लुक हम देखते हैं दोनों का 100% डिफरेंट होता है। वही वेबसाइट अगर आप अपने कंप्यूटर में चलाते हैं तो उसका लुक आपको अलग से नज़र आता है, लेकिन वही वेबसाइट जब आप अपने मोबाइल फोन में चलाते हैं तो उसका लुक बिल्कुल चेंज हो जाता है, ठीक है। तो वो किस तरीके से होता है, उसके पीछे क्या रीजन है? जी बेटा क्वेश्चन। हाँ नरेंद्र पूछे बेटा, क्या सवाल है आपका? अस्सलाम वालेकुम सर। सर मेरा क्वेश्चन ये है कि वेबसाइट हम जो क्रिएट करते हैं वो अगले को कैसे पता चलेगा ये वेबसाइट है? कोई मतलब लिंक होगी या किस जरिए से मतलब वो उसको हमारी वेबसाइट दिखेगी? ठीक है नरेंद्र। देखिए बेटा, सबसे पहले आप कोई भी वेबसाइट बनाते हैं तो बेसिकली जब हम वेबसाइट बनाते हैं तब तो वो हमारे अपने कंप्यूटर में होती है, ठीक है। सबसे पहले वेबसाइट को अगर आप कहीं पे दिखाना चाहते हैं, वर्ल्ड वाइड शो करना चाहते हैं, तो वेबसाइट बनाने के बाद दूसरा स्टेप होता है वेब होस्टिंग का।
तो वेब होस्टिंग आपका एक प्रोसेस है जिसमें आप क्या करते हैं, अपनी वेबसाइट को किसी सर्वर के अंदर रखते हैं। अब सर्वर बेसिकली किसे कहा जाता है, सर्वर जो कि आपका 24 आवर्स इंटरनेट के साथ कनेक्टेड है और वो इंटरनेट पे अवेलेबल है, इंटरनेट के ऊपर उसकी कोई लोकेशन है। जिस तरीके से अगर मैं कनेक्टेड हूँ इंटरनेट के साथ तो इंटरनेट के ऊपर जितनी भी चीजें पड़ी हुई हैं वो मैं देख सकता हूँ, लेकिन इंटरनेट मुझे जो है मेरी कोई इंटरनेट के ऊपर प्रेजेंस नहीं है, इंटरनेट के ऊपर मेरी कोई जगह नहीं है, मुझे इंटरनेट के ऊपर कोई नहीं देख सकता। तो वेब सर्वर बेसिकली आपका एक कंप्यूटर ही होता है जो कि इंटरनेट के साथ कनेक्टेड होता है और उसको एक स्टैटिक आईपी मिलती है जो कि हमेशा उसकी वही रहती है। मतलब जब भी हम उसको एक्सेस करेंगे इंटरनेट के थ्रू तो हम उस आईपी से एक्सेस करेंगे, लेकिन आपकी आईपी के थ्रू आपको कोई एक्सेस नहीं कर सकता जब तक आपके पास कोई स्टैटिक आईपी या लाइव आईपी आपके पास नहीं है। तो जब भी हम वेब सर्वर की बात करते हैं तो वेब सर्वर आपका स्टैटिक होता है और उसको लाइव आईपी होती है, तो वो बहुत ही एक्सपेंसिव होती है। अगर हम अपने कंप्यूटर को सर्वर बनाना चाहते हैं तो उसके लिए हमें लाइव आईपी लेनी पड़ेगी और ये बहुत ही कॉस्टली होती है जो कि हम अफोर्ड नहीं करते। तो हम क्या करते हैं, हम बेसिकली जो है जैसे कि ज़ेबिस के अंदर आप ज़ेब डेस्क को एसेस करते हैं तो ज़ेब डेस्क हमारे पास एक लाइव आईपी है, आप बेसिकली हमारी आईपी को एसेस करते हैं। अब आप देखते हैं कि शाम को जो ज़ेब डेस्क है वो नहीं चलता, क्यों नहीं चलता, क्योंकि आपका जो कंप्यूटर है ज़ेबिस वाला वो बेसिकली आपका बंद हो जाता है। तो जब बंद हो जाता है तो आप वेब डेस्क को एक्सेस नहीं कर पाते, ठीक है। तो जब तक वो कंप्यूटर चलता है तब तक आप उस वेबसाइट को एक्सेस कर सकते हैं, जैसे ही वो कंप्यूटर बंद हो जाता है तो आप उसे एक्सेस नहीं कर सकते। अब आम आदमी, कोई भी आम आदमी जैसे कि मैं हूँ, आप हैं, या किसी का अगर छोटा सा बिजनेस है तो वो पूरे सर्वर को जो है वो अफोर्ड नहीं कर सकता, वो बहुत ही कॉस्टली पड़ता है उसको। तो हम क्या करते हैं, हम इंटरनेट पे जो बंदे सर्वर बना के रखते हैं हम उनको उन कंप्यूटर में कोई स्पेस थोड़ा सा उनसे लेते हैं कि भाई मेरी ये वेबसाइट है, मैं आपके सर्वर पे वेबसाइट रखूंगा, ठीक है, और फिर वो हम इंटरनेट के ऊपर शो करवाते हैं। जैसे कि गूगल सर्वर है, ठीक है, गूगल के सर्वर्स के ऊपर हम अपनी वेबसाइट रखते हैं। तो दो काम होते हैं, सबसे पहले होती है वेब होस्टिंग। वेब होस्टिंग का मतलब ये है कि आप किसी सर्वर के ऊपर अपनी वेबसाइट को प्लेस कर रहे हैं ताकि आप उसे ऑनलाइन देख सकें। दूसरा होता है आपके पास डोमेन नेम। डोमेन नेम स्पेसिफिकेशन बेसिकली आपका इंटरनेट के ऊपर नाम, जैसे कि google.com, ये बेसिकली नाम है। अब आप वेबसाइट को एक्सेस कर रहे हो google.com से, लेकिन बेसिकली जो सर्वर है जहाँ पे वेबसाइट पड़ी हुई है उसका नाम google.com नहीं है, उसकी कोई आईपी है, ठीक है। तो डोमेन नेम रजिस्ट्रेशन क्या होती है, डोमेन नेम के अंदर आप अपनी आईपी बताते हैं और उसके साथ अपना नाम बताते हैं कि भाई इस आईपी को इस नाम से रजिस्टर करो। जब आप वो नाम ब्राउजर के ऊपर रखते हैं तो सबसे पहले वो डोमेन नेम के पास जाता है और वहां से जो है उस आईपी को गेट करता है। आईपी को गेट करने के बाद जो है वो फिर आप आपके एक्चुअल सर्वर के ऊपर जो है वो पहुंचता है, तब जाके आपकी जो वेबसाइट है वो काम करती है। बेटा आप अपनी वेबसाइट सेल नहीं करेंगे, अगर आपने वेबसाइट बनाई है तो आपकी वेबसाइट कोई क्यों परचेज करेगा। हाँ ये है कि आप किसी और की वेबसाइट को बना सकते हो किसी और के लिए, उसके स्पेसिफिकेशन के मुताबिक कोई कह रहा है कि मुझे जो है वो वेबसाइट बनवानी है और इस तरीके की वेबसाइट बनवानी है, और अगर आपके पास स्किल्स हैं और आप वेबसाइट बना सकते हो तो उसको वेबसाइट बना के दोगे, ठीक है। बाकी अगर आपने अपने हिसाब से कोई वेबसाइट बनाई है, सपोज करेंगे स्कूल की कोई वेबसाइट बनाई है, अगर किसी स्कूल वाले को पसंद आ गई तो आप उसको अपनी वेबसाइट दे दें, ठीक है। तो बिल्कुल आप अपनी वेबसाइट को सेल कर सकते हैं, अगर किसी को पसंद आ जाती है तो जस्ट आपने क्या करना है, वो फाइल्स उसे देनी है, ठीक है। लेकिन जब आप वेबसाइट सेल करोगे तो वो आप, सर वेबसाइट जैसे आप अभी क्रिएट कर रहे हैं वैसे, मतलब जो भी हमें बोले कि वेबसाइट इस तरह का हमें बना के दें, तो हम उसको सर्वर में तो नहीं डाल के देंगे, हम तो उसको ऐसे ही दे देंगे या सर्वर में डाल के फिर उसको देंगे।
बेटा ये बेसिकली आपकी रिक्वायरमेंट होती है, आप उस यूजर से पूछते हैं, अगर वो कहता है कि आप मुझे होस्ट करके दें तो फिर आप उससे होस्टिंग के चार्जेस भी लेते हैं और अपने डेवलपमेंट के चार्जेस भी लेते हैं। लेकिन अगर आपको कोई कह रहा है कि मुझे जस्ट बना के दे दो, होस्ट मैं खुद ही करूंगा, तो जस्ट आप उससे फिर अपनी डेवलपमेंट के चार्जेस लेंगे। जो भी आपने वेबसाइट बनाई है तो उसके जितने भी डेवलपमेंट चार्जेस हैं वो आप लेंगे। ठीक है अब्दुल बासित, होस्टिंग का एक कंप्लीट प्रोसेस है, ठीक है, होस्ट कैसे करते हैं तो ये भी एक अलग से थोड़ा सा प्रोसेस है। बहुत सारी वेबसाइट्स हैं, ठीक है, जिसके ऊपर आप होस्टिंग करते हैं, तो सबसे पहले आपने वहाँ पे अपने होस्ट को परचेज करना है, ठीक है। तो बेसिकली हमारे पास जितने भी ऑफिशियल होस्ट होते हैं, जहाँ पे हम वेबसाइट को होस्ट करते हैं, तो वो विदाउट फ्री ऑफ कॉस्ट नहीं होते, उसमें आपको स्पेस परचेज करना पड़ता है। लेकिन बहुत सारे हमारे पास लोकली ऐसे होस्ट है जहाँ पे हम अपनी वेबसाइट फ्री में होस्ट कर सकते हैं, ठीक है। जैसे कि 000 वेब होस्ट है, ऐसे बहुत सारे वेब होस्ट हैं जहाँ पे आप अपनी वेबसाइट को होस्ट कर सकते हैं। तो अगर हम होस्टिंग के ऊपर चले जाएंगे तो हमारा जितना भी टाइम है वो होस्टिंग में चला जाएगा, फिर हम बनाना कुछ भी नहीं सीखेंगे, शायद होस्टिंग भी कंप्लीट ना हो सके। तो बेसिकली वेबिनार जो है वो आपके टॉपिक के ऊपर है कि डिज़ाइन कैसे किया जाएगा, तो हम डिज़ाइनिंग के ऊपर फोकस करेंगे इंशाल्लाह। फिर हम किसी और सेशन में वेब होस्टिंग को लेकर आएंगे कि आप अपनी वेबसाइट को होस्ट किस तरीके से करते हैं और कौन कौन से होस्ट आपके पास अवेलेबल हैं जो कि आपकी वेबसाइट को फ्री में होस्ट करेंगे, और कौन कौन से होस्ट हैं जहाँ पे आप ऑफिशियल वेबसाइट्स लेते हैं और वहाँ पे आप चीज़ों को क्रिएट करते हैं। तो ये बेसिकली एक लंबा थोड़ा प्रोसेस हो जाएगा अगर मैं होस्टिंग आपको बता दूं, मुझे बताने में कोई इशू नहीं है, लेकिन फिर वो डिज़ाइनिंग कहीं और चली जाएगी और फिर जो है होस्टिंग आप सीखेंगे। तो अभी सबसे पहले इस सेशन के अंदर आप वेबसाइट बनाना सीख लें, ठीक है। तो नेक्स्ट सेशन में जब आप सब अपनी वेबसाइट बना लें तो मैं आपको प्रॉमिस करता हूँ कि इंशाल्लाह मैं आपको वेब होस्टिंग भी सिखाऊंगा कि किस तरीके से आप अपनी वेब को होस्ट कर सकते हैं, फ्री में भी हो जाएगा और पैसों में भी हो जाएगा। अगर आप फ्री में करते हैं तो फिर लाजमी उस वेबसाइट को कोई ना कोई विजिट करे, अगर नहीं करता तो फिर वो डिलीट कर देते हैं आपकी वेबसाइट को। तो वेब होस्टिंग एक प्रोसेस है जिसमें आप अपनी वेबसाइट को सर्वर पे रखते हैं कि वो वेबसाइट सर्वर पे कैसे अपलोड की जाए, ठीक है। तो जब तक आप अपनी वेबसाइट को सर्वर पे नहीं रखते तब तक आप उस वेबसाइट को एक्सेस नहीं कर सकते, कहीं से भी उसको एक्सेस नहीं कर सकते। ठीक है बेटा, तो स्टार्ट करते हैं। कहाँ पे थे पता नहीं, कहाँ पे चले गए। तो हम बेसिकली बूट स्टेप पे थे कि हम हो रही थी। देखिए बेटा, रेस्पॉन्स वेबसाइट उस वेबसाइट को कहा जाता है जो कि अपने लेआउट को ऑटोमेटिक चेंज कर ले। अगर आप उसे कंप्यूटर स्क्रीन पे चला रहे हैं तो उसका लेआउट कुछ और हो, अगर आप उसे मोबाइल स्क्रीन पे चला रहे हैं तो उसका लेआउट कुछ और हो, ठीक है। तो बेसिकली फर्क क्या होता है, फर्क आपके साइज का फर्क होता है। अब इसी वेबसाइट को मैं, इसको बेसिकली लैपटॉप पे चला रहा हूँ, अगर इसी वेबसाइट को मैं देखना चाहता हूँ कि ये मोबाइल के ऊपर कैसे शो होगी, तो मैं अपने ब्राउजर की स्क्रीन को बिल्कुल स्मॉल कर देता हूँ, फिर आपको पता चल जाता है कि ये आपके मोबाइल फोन के ऊपर किस तरीके से शो होगी, ठीक है। तो इस तरीके से मैंने इसको बिल्कुल स्मॉल कर दिया, तो देखें जो चीज़ें मेरी वर्टिकल आ रही थी वही चीज़ें आपकी हॉरिजेंटल आ रही हैं, और इस तरीके से आपका जो लेआउट है वो खुद ब खुद चेंज हो गया, ठीक है। मैं इस चैट बॉक्स को थोड़ा सा साइड में कर देता हूँ। तो यहाँ पे ब्राउजर की स्क्रीन को टेस्टिंग पर्पस के लिए जो है वो हम अपने ब्राउजर की स्क्रीन को यूज कर सकते हैं। तो ये मैं चीजें आपको सिखा रहा हूँ कि सबसे पहले बूटस्ट्रैप को यूज करते हुए हम जो है रेस्पॉन्सिव वेबसाइट कैसे बनाएंगे। तो बेटा रेस्पॉन्सिव वेबसाइट क्रिएट करने में बूटस्ट्रैप का जो ग्रिड है सबसे इम्पोर्टेंट रोल है उसका आपकी
रेस्पॉन्सिव वेबसाइट में ग्रिड का। तो ग्रिड बेसिकली क्या है, देखें सबसे पहले आप क्या करते हैं, अपने वेबसाइट को या कोई भी आप पोर्शन बनाते हैं उस पोर्शन को डिवाइड करते हैं। अब इसके अंदर सपोज करें कि अगर आप बूटस्ट्रैप के अंदर एक रो बनाते हैं, ठीक है, बूटस्ट्रैप रो, तो क्या होगा, एक डिवीजन बनेगा और उसको क्लास दी जाएगी रो। अब बेसिकली क्या है, इसके अंदर मैं एमएस वर्ड ओपन कर देता हूं आपको समझाने के लिए। अगर आप एक रो बनाते हैं तो उस रो के अंदर जो होते हैं वो मैक्सिमम 12 कॉलम्स होते हैं, ठीक है, इस तरीके से, ये अभी 10 हैं, तो इस तरीके से 12 कॉलम्स आपकी रो के अंदर होते हैं, ठीक है। तो एक रो के अंदर आप मैक्सिमम 12 कॉलम्स बना सकते हैं, 12 से ज्यादा नहीं बन सकते, 12 से कम बन सकते हैं। अब इन 12 कॉलम्स में आप कितनी एलिमेंट को कितने कॉलम स्पेन करना चाहते हैं वो आप डिफाइन करते हैं। अब सपोज करें कि इस रो के अंदर मैं क्या रख देता हूं, कोई हम इमेज को यूज करते हैं, तो सिंपल हम इमेज कोई डाउनलोड कर लेते हैं, हमने गूगल पे गए और कोई हमने इमेज उठा ली सिंपल सी, तो सपोज करें कि बेटा ये लैपटॉप हम सेव करते हैं, सेव, और ये बेसिकली हमारे डाउनलोड्स में जाके सेव होगा, या हमसे पूछ रहा है कहाँ पे सेव करना है, तो माय साइड में मैं जा रहा हूँ और इसके अंदर इमेजेस का फोल्डर है और इस इमेज को मैंने नाम दे दिया लैपटॉप, और इसकी एक्सटेंशन देख लें .jpeg एक्सटेंशन होगी। तो इमेजेस फोल्डर के अंदर मैंने इसको सेव कर दिया, ठीक है, और इसी तरीके से हम कोई दूसरा लैपटॉप, ये टेढ़ा वाला लैपटॉप भी उठा लेते हैं, इमेजेस के अंदर गए और इसको मैंने नाम दे दिया लैपटॉप 2, ठीक है, .jpg इसकी एक्सटेंशन होगी। तो बेसिकली आप अपने फोल्डर में जाएंगे और यहाँ पे ये दोनों चीजें इसके अंदर सेव हो गई। बेसिकली मुझे इमेजेस में रखनी है तो मैंने इसे ड्रैग करके इमेजेस फोल्डर के अंदर रख दिया, ठीक है। तो देखिए वेबसाइट इस तरीके से होती है कि बाहर आपके फोल्डर के अंदर सिर्फ इंडेक्स पेज होता है और कुछ भी नहीं होता, ठीक है, लेकिन अगर आप रखेंगे तो कोई इश्यू नहीं होगा, ये बेसिकली स्टैंडर्ड है, ठीक है। तो आपकी जो इमेजेस है वो इमेजेस फोल्डर के अंदर होनी चाहिए, सीएसएस है तो वो सीएसएस के अंदर, जावास्क्रिप्ट है तो जावास्क्रिप्ट के अंदर। तो एक आपकी जो वेबसाइट्स होती हैं, बाकी के जो वेबसाइट के पेजेस होते हैं उसका फिर अलग से फोल्डर बनता है और इसके अंदर पेजेस। अब वेबसाइट एक पेज के ऊपर तो नहीं होती, उसके अंदर हजारों पेजेस होते हैं, ठीक है। तो बाकी के जो HTML पेजेस होंगे वो हम इसमें बनाएंगे, ठीक है, लेकिन जो मेन पेज होता है वो हमेशा आपका आपके मेन फोल्डर के अंदर होता है। जैसे कि यहाँ पे मैंने index.html बनाया, ठीक है, तो यहाँ पे index.html हमने बनाया तो ये हमारा बाहर है, बाकी के सारे पेजेस आपके पेजेस फोल्डर के अंदर होते हैं। तो सबसे पहले हम क्या करते हैं, इसके अंदर इमेज ऐड करते हैं, तो रो है। अब रो के अंदर मैंने क्या करना है, सबसे पहले आपने एक और डिवीजन बनाई डेव, और इसको मैंने क्लास दे दी क्लास इज इक्वल टू, और यहाँ पे हमने दे दिया कॉलम MD1। बेटा COL का फुल फॉर्म है कॉलम डैश, MD का मतलब होता है मीडियम और वन का मतलब एक। तो ये जो डिव है ये डिव आपकी एक कॉलम को रिजर्व करेगी, कौन सी स्क्रीन के ऊपर, मीडियम स्क्रीन के ऊपर। अब मीडियम स्क्रीन क्या है, मीडियम स्क्रीन आपकी कंप्यूटर की स्क्रीन होगी या कोई लैपटॉप की स्क्रीन होती है तो उसको MD कहा जाता है, ठीक है। तो ये जो डिव होगी ये डिव आपकी मीडियम स्क्रीन के ऊपर एक कॉलम रिजर्व करेगी, और इसके अंदर मैं क्या कर देता हूँ, इसके अंदर मैं इमेज IMG SRC, ठीक है, सोर्स, सोर्स के अंदर आपने बताना है कि आपकी इमेज कहाँ पे पड़ी हुई है, इमेजेस फोल्डर के अंदर laptop.jpg, ये हमारे पास इमेज पड़ी हुई है, ठीक है। तो सिंपल क्या होगा, आपके वेब पेज के अंदर एक इमेज आएगी, ये बेसिकली इसको मैं हाइड कर देता हूँ,
तो हम दोबारा से अपने वेब पेज पे आए, इसको हमने रिफ्रेश किया। तो देखें हमारे वेब पेज के अंदर क्या है, सिंपल एक इमेज है, ठीक है। तो ये हमारे पास इमेज आ गई। तो इस तरीके से मैं क्या कर रहा हूँ, इस चीज को कॉपी कर रहा हूँ, ठीक है। कॉपी करने के बाद इसको मैं पेस्ट करता जा रहा हूँ। तो 12 जो होंगी वो इमेजेस आपकी एक साथ आ सकती हैं, 12 से ज्यादा जो इमेजेस होंगी वो फिर ऑटोमेटिक सेकंड रो के अंदर चली जाएगी। अगर आप नहीं बनाते तब भी ये ऑटोमेटिक सेकंड रो के अंदर वो लेके चला जाएगा, ठीक है। तो अभी हमारे पास पता नहीं कितनी इमेजेस हो गई। तो ये देखें 1 2 3 4 चार इमेजेस हैं। अब वो बेसिकली आपकी विड्थ और हाइट के ऊपर बेसिकली इसके ऊपर फोकस किया जाता है। अब आप चाहते हैं कि इस कॉलम की जितनी विड्थ है ऑटोमेटिक आपकी इमेज की भी विड्थ उतनी ही हो जाए, ठीक है, उससे ज्यादा ना हो। तो आप बेसिकली यहाँ पे इसकी विड्थ बता देते हैं, विड्थ इज इक्वल टू 100%। 100% का मतलब ये होता है कि जितनी आपकी डिव की विड्थ और हाइट है, ठीक है, इस डिवीजन की जितनी विड्थ और हाइट है उतनी ही आपकी जो इमेज है उसकी विड्थ और हाइट होनी चाहिए, ठीक है। अब देखें ये आपकी इमेज जो है वो बिल्कुल छोटी हो गई। छोटी क्यों हुई, क्योंकि हमारी जो डिवीजन है उसकी विड्थ इतनी है, ठीक है। अब हर इमेज के साथ अगर मैं 100% रखूंगा तो जितनी आपकी इमेज की विड्थ और हाइट होगी ऑटोमेटिक आपकी उस इमेज की भी विड्थ और हाइट हो जाएगी, उससे ज्यादा नहीं होगी। तो पहले मैंने इसकी विड्थ डिफाइन नहीं की थी, तो विड्थ जो है वो आपकी डिवीजन से ज्यादा बाहर आ रही थी। तो अब मैंने 100% किया तो जितनी आपकी डिवीजन की विड्थ होगी उतनी ही आपकी इमेज की विड्थ हो जाएगी। डिवीजन की विड्थ बढ़ेगी ऑटोमेटिक आपकी इमेज की विड्थ भी बढ़ जाएगी, ठीक है। तो ये अब डिपेंडेंट हो गई किसके ऊपर, डिपेंडेंट हो गई आपकी डिवीजन की विड्थ के ऊपर, ठीक। लेकिन अगर आप इसी इमेज को कॉपी करके बॉडी के ऊपर रखेंगे तो ये पूरे पेज का 100% जो है वो कवर करेगी। तो डिपेंड कर रहा है कि आपकी इमेज किसके अंदर है। अगर मैंने इस डिव के अंदर रखा है, इसकी विड्थ 100% रखी है, तो मतलब इस डिवीजन का 100% ये कवर करेगी। लेकिन अगर आप इस इमेज को बॉडी के अंदर रखेंगे, ठीक है, इसको कॉपी करके अगर आप बॉडी के अंदर रखेंगे तो इसका मतलब क्या है कि ये जो बॉडी का जो 100% है वो कवर करेगी, ठीक है। तो ये डिपेंड कर रहा है कि आपकी इमेज कौन से कंटेनर में है। अब देखिए ये पूरे पेज के ऊपर जो है वो फूल गई, ठीक है। तो ये पूरे पेज का जो 100% है वो कवर कर रही है, लेकिन यहाँ पे ये आपकी डिव के अंदर है तो ये इस डिवीजन का 100% कवर कर रही है, आपके पेज का 100% कवर नहीं कर रही, ठीक है। तो इसी तरीके से सिंपल हमने यहाँ पे कुछ इमेजेस रखी हैं, 1 2 3 4, इसी को ही मैं कॉपी कर रहा हूँ, 5 6 7 8 9 10 11 12, ठीक है। अब बेसिकली ये हमने एक वेब पेज बनाया है जिसमें हॉरिजेंटली 12 इमेजेस हैं, ठीक है। अब अगर आप इसको मोबाइल पे चलाओ, कहीं पे भी चलाओ, तो ये हमेशा 12 इमेजेस ही होंगी, ठीक है। तो ये आपकी हमेशा इस तरीके से 12 इमेजेस ही आएंगी, किसी भी आप डिवाइस के अंदर इसको चलाते हैं तो ये हमेशा आपकी 12 इमेजेस ही आती हैं। अब सपोज करें कि आप इसको सेट करना चाहते हो कि मोबाइल स्क्रीन के ऊपर अगर आप इसको लेके जाते हो, ठीक है, मोबाइल स्क्रीन के ऊपर बेसिकली हम इसको लेके जाते हैं तो ये इस तरीके से शो हो रही है, ठीक है। तो मोबाइल स्क्रीन पे ये इस तरीके से शो होंगी। अब हमने बताया नहीं कि मोबाइल स्क्रीन के ऊपर जो है आपकी किस तरीके से शो होनी चाहिए, लेकिन ये ऑटोमेटिक इसको इस तरीके से शो कर रहा है क्योंकि इसकी विड्थ हमने क्या रखी है, 100% रखी है। तो यहाँ पे हमने नहीं बताया कि मोबाइल स्क्रीन के ऊपर ये डिवीजन कितने कॉलम रिजर्व करेगा, ये डिवीजन कितने कॉलम रिजर्व करेगा। अभी मैंने मीडियम स्क्रीन के लिए बताया है, मोबाइल स्क्रीन के ऊपर नहीं बताया, तो मोबाइल स्क्रीन के ऊपर ये आपके 12 के 12 कॉलम रिजर्व कर रहा है, ठीक है। तो अगर आप इसको स्मॉल करते हैं तो मोबाइल स्क्रीन के ऊपर इसका इस तरीके से आउटपुट आएगा, और ये बेसिकली आपके कंप्यूटर की स्क्रीन है। तो यहाँ पे अब मोबाइल के लिए बताने के लिए कि आपके मोबाइल के ऊपर ये कितने कॉलम रिजर्व करेगा, तो सिंपल आपने यहाँ पे बताया कॉलम, ठीक है, कैपिटल में लिख दें कोई मसला नहीं है, स्मॉल में लिख दें कोई मसला नहीं होगा,
मोबाइल के लिए हम यूज करते हैं SM. SM का मतलब होता है स्मॉल, ठीक है। अब मोबाइल स्क्रीन के ऊपर मैं ये कह रहा हूँ कि ये जो पहली डिवीजन है ये कितने कॉलम रिजर्व करें, 4 कॉलम रिजर्व करें। इसी तरीके से मोबाइल स्क्रीन के ऊपर ये जो डिव है ये कितने कॉलम रिजर्व करें, 4 कॉलम रिजर्व करें। और इसी तरीके से ये कितने कॉलम रिजर्व करें, 4। तो 4 कॉलम इसने रिजर्व किए, 4 कॉलम इसने रिजर्व किए, 4 कॉलम इसने रिजर्व किए, टोटल 12 कॉलम्स हो गए कंप्लीट, एक रो कंप्लीट हो गई। अब यहाँ पे क्या होगा भाई, यहाँ पे रो तो मैंने नहीं बनाई, मैं तो उसको कंटिन्यू लेके जा रहा हूँ, तो ऑटोमेटिक आपकी जो है वो यहाँ पे खुद ब खुद नई रो बन जाएगी, हमें यहाँ पे बताने की जरूरत नहीं है, दूसरी रो बनाने की जरूरत नहीं है। तो यहाँ पे 12 कंप्लीट हो गए, यहाँ पे ऑटोमेटिक आपकी जो है वो रो ऑटोमेटिक क्रिएट हो जाएगी जैसे ही कॉलम आपके कंप्लीट हो जाएंगे। मतलब डेस्कटॉप के ऊपर तो इस तरीके से शो होगी, लेकिन मोबाइल स्क्रीन के ऊपर क्या होगा, मोबाइल स्क्रीन के ऊपर मैं इसे कॉपी कर लेता हूँ नीचे। तो मोबाइल स्क्रीन के ऊपर सपोज करें कि 4 कॉलम एक पिक्चर ने रिजर्व कर लिए, यहाँ पे तो मैं 3 कर रहा हूँ, चलें 4 ही कर लेते हैं। 4 कॉलम एक पिक्चर ने रिजर्व किए, ठीक है। इसी तरीके से दूसरे 4 कॉलम एक पिक्चर ने रिजर्व किए, इसी तरीके से बाकी के 4 कॉलम तीसरी पिक्चर ने रिजर्व किए, ये 12 हो गए कंप्लीट, ठीक है। बाकी की जो पिक्चर्स होंगी वो इस तरीके से आपकी कॉपी हो गई, आपकी ऑटोमेटिक दूसरी रो बन जाएगी, ठीक है। तो ये आपकी दूसरी इमेजेस आ गई, जहां पे आपकी इमेजेस खत्म होंगी वहां तक ऑटोमेटिक आपकी रो क्रिएट होती जाएगी। तो डेस्कटॉप स्क्रीन के ऊपर आपको इस तरीके से शो होगा, और मोबाइल स्क्रीन के ऊपर एक इमेज, दो इमेज, तीन इमेज, फिर एक इमेज, दो इमेज, तीन इमेज, तो तीन तीन इमेजेस आपको नजर आएंगी। तो मैं कंप्लीट पूरे के ऊपर कॉपी पेस्ट कर देता हूँ, यहाँ से मैंने कॉपी किया और यहाँ पे आके मैंने पेस्ट किया, इसी तरीके से यहाँ पे आके मैं पेस्ट कर रहा हूँ। तो जितनी भी रोज हैं, जितने भी कॉलम्स हैं, उन तमाम कॉलम्स के ऊपर मैं इसको कॉपी पेस्ट करता जा रहा हूँ, ताकि ये तमाम कॉलम्स के ऊपर मोबाइल स्क्रीन पे अप्लाई करे, अदरवाइज ये 12 के 12 कॉलम रिजर्व करेगा। तो ठीक है बेटा, मैंने दोनों के लिए बता दिए, मैंने बता दिया कि भाई मीडियम स्क्रीन के ऊपर ये वाली डिवीजन जो है वो सिर्फ एक कॉलम रिजर्व करेगी, और स्मॉल स्क्रीन के ऊपर ये वाली जो डिव है वो कितने कॉलम रिजर्व करेगी, 4 कॉलम रिजर्व करेगी, ठीक है। तो दोबारा से आप इसको कंप्यूटर स्क्रीन के ऊपर रिफ्रेश कर दें तो इसका आउटपुट आपको बिल्कुल चेंज नजर नहीं आएगा, लेकिन जब आप इसको मोबाइल स्क्रीन के ऊपर लेके जाएंगे, ठीक है, स्मॉल स्क्रीन के ऊपर लेके जाएंगे, तो देखें इस तरीके से आपके पास ये स्मॉल स्क्रीन के ऊपर आ जाए, ठीक है। तो अभी तो मेरे पास मोबाइल है नहीं, एक्चुअल विड्थ मुझे नहीं पता चलेगी, लेकिन जब आप मोबाइल स्क्रीन के ऊपर लेके जाएंगे तो यहाँ पे ब्राउजर को थोड़ा सा आगे पीछे करना पड़ता है, ठीक है, ताकि पता चले कि वो। अब देखें आपकी 3 पिक्चर आ गई एक रो के अंदर, क्योंकि ये 4 कॉलम रिजर्व कर रही है, 4 कॉलम ये रिजर्व कर रही है, 4 कॉलम ये रिजर्व कर रही है, ठीक है। तो 12 कॉलम यहाँ पे कंप्लीट हो गए, तो दूसरी जो है ऑटोमेटिक रो क्रिएट हो गई। इसी तरीके से ऑटोमेटिक आपकी जो रोज हैं वो खुद ब खुद क्रिएट हो रही है, ठीक है। तो अगर SM से भी आपके पास मोबाइल स्क्रीन के ऊपर ये आउटपुट नहीं आता तो आप एक्सेस यूज कर लें, एक्स्ट्रा स्मॉल, ठीक है। तो आपके पास एक और ऑप्शन है, कॉलम एक्सेस एक्स्ट्रा स्मॉल, कितने कॉलम रिजर्व करने, 4 कॉलम रिजर्व करने, ठीक है। अगर आपकी मोबाइल स्क्रीन और छोटी है तो आप एक्सेस यूज कर सकते हैं। तो एक्स्ट्रा स्मॉल है, एक्स्ट्रा स्मॉल इसी तरीके से। तो ये 3 बेसिकली चीजें होती हैं जिनके ऊपर हम काम करते हैं, MD मीडियम स्क्रीन आपके कंप्यूटर लैपटॉप के लिए, SM स्मॉल स्क्रीन आपकी मोबाइल फोन्स के लिए, या और भी छोटी मोबाइल है और भी स्क्रीन छोटी है तो एक्स्ट्रा स्मॉल। तो SM और एक्सेस दोनों जो हैं वो हम यूज करते हैं अपनी मोबाइल फोन्स के लिए, ठीक है, कि मोबाइल फोन के ऊपर इसका आउटपुट किस तरीके से आना चाहिए, कितने कॉलम रिजर्व होने चाहिए। तो इस तरीके से जितनी भी चीजें बनती हैं रेस्पॉन्सिव वो हम अपने इसी कॉलम्स एंड रोस को यूज करते हुए हम बनाते हैं, अपनी वेब डिजाइनिंग करते हैं, और इस तरीके से ऑटोमेटिक आप देखते हैं कि आपकी वेबसाइट का जो लेआउट है वो खुद ब खुद चेंज हो जाता है। आप सोच रहे होंगे कि मोबाइल के लिए अलग से वेबसाइट होगी और आपकी कंप्यूटर के लिए अलग से वेबसाइट होती है, तो बिल्कुल ऐसा नहीं होता।
ठीक है, बेसिकली ये आपकी एक ही वेबसाइट होती है जिसके ऊपर बूटस्ट्रैप अप्लाई होती है, ग्रिड अप्लाई होती है, और ग्रिड के ऊपर इस तरीके से कॉलम्स जो हैं वो बेसिकली यूज किए जाते हैं, और ऑटोमेटिक आपकी वेबसाइट का जो लेआउट होता है वो चेंज हो जाता है। तो देखें यहाँ पे बिल्कुल रेजोल्यूशन का मुझे पता नहीं चल रहा, इस वजह से ये नहीं हो रही, ठीक है, लेकिन इस जगह तक ये जो है वो आपको 3 इमेजेस शो कर रहा है मोबाइल स्क्रीन के ऊपर। इस तरीके से 2 करने हैं तो आप इस तरीके से कॉलम रिजर्व करेंगे कि आपकी इमेजेस जो है वो 2 पर आने चाहिए, मतलब 6 6 कॉलम रिजर्व करेंगे, 6 यहाँ पे 6 यहाँ पे, 12 कॉलम्स हो गए, ठीक है, इसी सर तरीके हमें, से यहाँ पे 6 यहाँ पे। जी बेटा, सर हम यहाँ पे मोबाइल रेजोल्यूशन ऐसे ही चेंज कर सकते हैं। वेब को ओपन करके हम F12 को दबा के मोबाइल मोड पे करें तो हमें पता चल जाएगा कितनी रेजोल्यूशन है सर। अच्छा ठीक है, F12 को दबा के, F12 कहाँ है, F12 को मैं प्रेस कर रहा हूँ लेकिन कुछ अच्छा याद हो गया था, ठीक है, हाँ इसको मैं भूल सर गया। हाँ सर, ये इसको ओपन करेंगे तो ये मोबाइल की तरह आ जाएगा, मोबाइल में मोड में आ जाएगा सर। ठीक है, मोबाइल मोड में आ गया ओके और सर, ये नाउ डन। आपके अंदर, ठीक है, हाँ बिल्कुल, हाँ ये इस चीज को मैं भूल गया था, वेरी गुड, थैंक यू बेटा। तो अभी मैं क्या करने जा रहा हूँ, इनको 6 कॉलम दे रहा हूँ ताकि एक रो के अंदर सिर्फ 2 इमेजेस आए, 2 से ज्यादा इमेजेस ना आए, ठीक है, तो मैंने 6 6 कर दिया, इसको मैंने सेव किया, अब मैं इसको कर रहा हूँ रिफ्रेश, तो देखें अब मैंने 6 किया तो 6 कॉलम ये रिजर्व कर रही है, 6 कॉलम ये रिजर्व कर रही है। अच्छा बेटा आजान आ रही है, 2 मिनट के लिए प्लीज। ठीक है, तो देखें बेटा ये सिंपल, यहाँ पे हम क्लिक कर रहे हैं तो ये आपकी कंप्यूटर स्क्रीन दिखा रहा है, और इसी तरीके से यहाँ पे क्लिक कर रहे हैं तो ये मोबाइल स्क्रीन दिखा रहा है हमें, ठीक है, तो इस चीज को आप यूज करते हुए जो है वो अपनी चीजें मैनेज करते हैं, ठीक। अब इसी तरीके से इसके अंदर बहुत सी बनी बनाई चीजें हैं, जैसे कि आपको नेविगेशन बार बनाना है तो कोई कोड लिखने की जरूरत ही नहीं है, आपने लिखा नेव बार फिल, बेसिकली फिल भी नहीं, ये शॉर्ट नेविगेशन बार आएगा, आपने लिखा, ठीक है, यहाँ से आपको थीम पूछ रहा है कि कौन सा होना चाहिए, डार्क होना चाहिए, लाइट होना चाहिए, आपने कहा मुझे लाइट चाहिए, ठीक है, तो ये खुद ब खुद नेविगेशन बार बना बनाया आपको मिल जाएगा। आपने जैसे इसमें जाके जो है वो एडिटिंग करनी है, इसमें आइटम्स जो हैं वो एड करने हैं, ठीक है, अब बेसिकली ये इमेज के ऊपर आ गया, तो बेसिकली इसकी ये एक प्रॉपर्टी होती है, अगर आप टॉप के ऊपर फिक्स करना चाहते हैं, मतलब नीचे अगर आप स्क्रॉल डाउन करेंगे तो ये यहीं पर ही रहेगा, यहाँ से नहीं हिलेगा, ठीक है, लेकिन अगर हमें फिक्स नहीं करना कि स्क्रॉल डाउन करें तो वो भले ऊपर चला जाए, तो आप इस फिक्स को हटा देंगे तो अब ये प्रॉपर तरीके से आएगा कि पहले आपका नेविगेशन बार आ रहा है, उसके बाद आपकी इमेजेस आ रही हैं, और जैसे ही आप इसको मोबाइल स्क्रीन के ऊपर लेके जा रहे हैं, इंस्पेक्ट एलिमेंट करके F12 करके आप इसको मोबाइल स्क्रीन के ऊपर लेके जाएंगे तो ऑटोमेटिक इसके जो आइकन होंगे वो इस तरीके से चेंज हो जाएंगे, देखिए, तो ये बनी बनाई चीजें जो हैं वो आपको मिलती हैं, आपने जैसे इसमें जाके एडिटिंग करनी है और अपने लिंक्स लगाने हैं, ठीक है, कौन सी वेबसाइट का लिंक लगाना है या कौन से पेज का लिंक लगाना है, यहाँ पे आके जस्ट आप लिखते हैं के आपके लिस्ट के अंदर आइटम 1 लिखा हुआ है, आप क्या लिखना चाहते हैं, ठीक है, वो बता सकते हैं, और दूसरा बेसिकली डिसेबल है तो इसे डिसेबल नहीं करना, तो आप इस डिसेबल को हटा देंगे या फिर बिल्कुल ही इसी एंकर को कॉपी कर लें, इसी एंकर को कॉपी करके आप यहाँ पे पेस्ट कर लें, ठीक है, तो ये दोनों आपके इनेबल हो जाएंगे, और रखना क्या है, आप यहाँ पे कोई भी चीज रखना चाहते हैं, जैसे कि होम आपने रखा, इसी तरीके से दूसरी जगह पे आपने कुछ और रखा, जैसे कि हमने लिख दिया कि कॉन्टेक्ट अस, ठीक है, या प्रोडक्ट का पेज है, तो इस तरीके से अगर आप इसमें बढ़ाना चाहते हैं लिंक्स तो आप इसी LI को कॉपी करेंगे, ठीक है, इसी LI को कॉपी किया, कॉपी करने के बाद पेस्ट, कितने लिंक्स बनाने हैं
जितने आपको लिंक्स बनाने हैं इसी को कॉपी पेस्ट करते जाएंगे और ये ऑटोमेटिक आपके जो लिंक्स हैं वो खुद ब खुद क्रिएट होते जाएंगे। तो ये कोड से जो है वो आप बच जाते हैं जब आप अपने बूटस्ट्रैप को यूज करते हैं। तो बनी बनाई चीजें हमें मिल रही हैं। तो ये देखें, ये सारे मेन्यूज हमारे क्रिएट हो गए, हमें जस्ट लिंक लगाने हैं। अभी मैंने कोई भी लिंक नहीं लगाया, एम्प्टी लिंक है। ठीक है, तो किसी वेबसाइट का लिंक लगाना है, किसी पेज का लिंक बना लगाना है, तो हम हाइपर रेफरेंस के अंदर वो लिंक अटैच कर देंगे, उस लिंक का हम नाम लिख देंगे तो वो उस पेज का लिंक आ जाता है। ठीक है, तो इस तरीके से जो है आपका ऑटोमेटिक नेविगेशन बार, और ये भी रेस्पॉन्सिव है, जब आप इसे बिल्कुल स्मॉल कर देंगे तो ये इस तरीके से आपके मोबाइल स्क्रीन के ऊपर जो आपका नेविगेशन बार होता है वो बिल्कुल वैसे ही बन जाएगा। लेकिन इस चीज को अगर आप खुद से बनाएं तो उसमें आपका बहुत ही कॉम्प्लेक्स कोड यूज होता है। ठीक है, अगर बिगनर है तो ये आपसे कभी भी नहीं बनेगा, लेकिन अगर आपको थोड़ी बहुत HTML आती है तब भी आपसे ये नहीं बनेगा। अगर आपको जावा स्क्रिप्ट के एडवांस फंक्शन आते हैं तब जाके आप इसे बना सकते हैं। ठीक है, लेकिन देखें वो एडवांस लेवल का कोड करने की या एडवांस लेवल का कोड जानने की आपको जरूरत ही नहीं है। आपने जस्ट लिख दिया नेविगेशन बार और ये नेविगेशन बार आ गया मोबाइल के लिए भी और आपके डेस्कटॉप के लिए भी। ठीक है, कोई इसमें आपको कोडिंग करने की जरूरत नहीं है। तो इस तरीके से हजारों ऐसी चीजें हैं जो कि पहले से ही बूटस्ट्रैप आपको बना के दे रहा है, आप जस्ट उसे यूज करते हैं और उसके अंदर यूज करते हुए अपनी मर्जी का कलरिंग कर सकते हैं, अपनी मर्जी की डिजाइनिंग कर सकते हैं। ठीक है, जिस तरीके से मैंने आपको ट्यूटोरियल दिखाया था, जब आप इस बूटस्ट्रैप के ऊपर जाएंगे, इस ट्यूटोरियल पे जाएंगे, तो ये सारी चीजें आप खुद कर सकते हैं। जस्ट बेसिक आपको अगर पता है, ठीक है, तो जस्ट मैं वही बेसिक आपको बता रहा हूँ कि किस तरीके से आप ये टेबल बनाते हैं। ठीक है, अगर आपको वेबसाइट के ऊपर टेबल बनानी है तो टेबल किस तरीके से बनाते हैं आप, टेबल को डिजाइन करना बहुत ही आसान है। ठीक है, यहाँ पर आए और हमने लिखा बूटस्ट्रैप टेबल, तो ये आपके पास टेबल क्रिएट हो गई। ये आपसे कलरिंग पूछ रहा है, लाइट चाहिए डार्क चाहिए। ठीक है, हमने कहा लाइट चाहिए। ये पहली रो, रो के अंदर आपका TD, TD का मतलब टेबल डेटा क्या होगा, ID होगी। ठीक है, एक हमने TD बना ली, टेबल डेटा बना ली। इसी तरीके से दूसरी TD, ID के बाद क्या होगा, नेम होगा। नेम के बाद क्या होगा, सपोज कर लें कि हमने यहाँ पे रख दी पेज। ठीक है, इसी तरीके से हम क्या करते हैं, इसी TR दूसरी TR को क्रिएट करते हैं जिसमें हम अपना एक्चुअल डेटा इंसर्ट करेंगे। ठीक है, TR कॉपी की और यहाँ पे हमने ID बता दी, ID क्या होगी, 123। ठीक है, नाम क्या होगा, नाम होगा अहमद। ठीक है, बैच क्या होगा, बैच आपने बता दिया BSSE1A। ठीक है, तो इस तरीके से मैं इसी डेटा को जो है वो कॉपी करता जा रहा हूँ। आपके पास डिफरेंट डेटा होगा। ठीक है, तो अब उस डिफरेंट डेटा के ऊपर हम नहीं जा रहे, अब अलग अलग से मैं जाके नाम ID चेंज करूं। तो देखें बेटा, ये सिंपल सी आपके पास टेबल बन गई। अब इसको स्टाइलिश करना है, ये बूटस्ट्रैप 4 आपको बता रहा है कि आप कौन कौन सी क्लासेस अप्लाई करके इसे अगर इस तरीके से बनाना है तो आपने इस क्लास को यूज करना है डॉट टेबल डैश डार्क। कहाँ पे यूज करेंगे, जहां पे टेबल लाइट लिखा हुआ है इसी जगह पे आप क्या करेंगे, टेबल डैश डार्क। ठीक है, टेबल डैश डार्क लिख दिया, कोई आपको CSS का कोड करने की जरूरत नहीं है, ये आपकी इस तरीके से हो गई। ठीक है, इसी तरीके से अगर आपको इस तरीके से स्ट्रिप में चाहिए तो टेबल डार्क के साथ साथ आपको ये भी लिखना होगा टेबल स्ट्रिप। ठीक है, आपने कॉपी किया, कॉपी करने के बाद टेबल डार्क के सामने एक स्पेस लगा दिया और इसके सामने टेबल स्ट्रिप भी लगा दिया। ठीक है, तो आप देखें आपकी जो टेबल है उसमें स्ट्रिप भी आ जाएंगी। ठीक है, ये देखें आपके पास स्ट्रिप भी आ गई। इस तरीके से आप क्लासेस देखते जाएं और उनको याद करते जाएं। आवर आवर का मतलब जैसे ही आप टेबल के ऊपर माउस रख रहे हैं तो आप देख रहे हैं कि टेबल आपकी जो है वो लाइट हो रही है। तो इसी तरीके से ये इफेक्ट ऐड करना है, तो आपने दोबारा से स्पेस दिया और इस क्लास को कॉपी करके वहां पे रख दिया, या अगर आपको याद है तो ये आप रखते जाएंगे। स्ट्रिप के साथ साथ मुझे क्या चाहिए, टेबल ऑवर भी चाहिए। जितनी चाहे उतनी क्लास आप अप्लाई कर सकते हैं स्पेस देके। ठीक है, तो इसके ऊपर स्ट्रिप भी है,
डार्क भी है और आप माउस प्लेस कर रहे हैं तो ये देखें आपकी हाईलाइट भी हो रही है, ठीक है। अब ये पहले से ही ऑलरेडी हाईलाइट है तो अगर आप स्ट्रिप हटा दें, क्योंकि स्ट्रिप का इफेक्ट अगर हम लगाते हैं तो ये हमें सही से नज़र नहीं आता, क्योंकि बहुत सारी चीज़ें पहले से ही आपकी हाईलाइटेड हैं। तो देखें इस तरीके से मैं माउस अवर कर रहा हूँ तो ऑटोमेटिक ये जो है आपकी हाईलाइट हो रही है, और ये ऑटोमेटिक आपकी जो है वो रेस्पॉन्सिव है। जितने आपके पेज का साइज होगा ऑटोमेटिक आपकी जो टेबल है वो ऑटोमेटिक फिक्स होगी, ठीक है। इसमें आपको बताने की ज़रूरत नहीं है कि मोबाइल स्क्रीन के ऊपर ये होगा, डेस्कटॉप स्क्रीन के ऊपर ये होगा, ऑटोमेटिक ये फिक्स है, इसमें कोई आपको कोड करने की ज़रूरत नहीं होती। तो देखें कितनी आसानी से आपकी ये रेस्पॉन्सिव वेबसाइट बन रही है बूटस्ट्रैप के थ्रू। लेकिन यही वेबसाइट अगर आप खुद बनाने आते, ठीक है, बूटस्ट्रैप के सिवा अगर आप ये कोडिंग करते, तो जितना काम मैंने आपको ये अभी आधे घंटे में बताया है, यही काम आपके 4 घंटे में भी कंप्लीट नहीं होगा, ठीक है। तो इसके ऊपर जो कोडिंग होती है बहुत ही सर, कॉम्प्लेक्स होती है। जी सर बताएं। एक क्वेश्चन था सर, जैसे हम जेप्टेक्स खोलते हैं उसमें मेन्यू खोलते हैं तो उसके नीचे आ जाती है ना चीजें, स्टेप वाइज स्टेप चीजें आ जाती है, उसको क्लिक करते हैं तो वैसे भी हम डिजाइन कर सकते हैं ना HTML में। हाँ बेटा बिल्कुल हम कर सकते हैं डिज़ाइन, बिल्कुल हम डिज़ाइन कर सकते हैं, ठीक सर उसका थोड़ा सा आइडिया दे दें कैसे किस तरह का होगा वो। ठीक है। तो देखते हैं आप जब टेक्स्ट के ऊपर के साइड में आपका मेन्यू होता है और जैसे आप क्लिक करते हैं तो राइट साइड पे आपका वो पेज ओपन हो जाता है, ठीक है। तो वो बहुत ही आसान है। 2 मिनट बेटा, ये मैं लैपटॉप की चार्जिंग को थोड़ा सा चार्ज कर लूं क्योंकि अब ये बंद होने वाला है। थोड़ा सा आपको 2 मिनट के लिए वेट करना होगा। बगो हो मुझे लैपटॉप दे।
हमारा जो टाइम है वो बहुत ज्यादा हो गया है। आई थिंक क्योंकि लैपटॉप के अंदर टाइम जो था वो कम में पता नहीं सकता के ऊपर अभी तक ये दिखा रहा है। ठीक है, तो बेटा सॉरी, ये जो आपने सवाल किया था नरेंद्र, इंशाल्लाह इस चीज को जो है हम कवर करेंगे नेक्स्ट। अगर आप कहते हैं इस चीज को रिपीट करने के लिए तो हम इंशाल्लाह इसको रिपीट करेंगे। आगे जो चीजें हैं एडवांस चीजें हैं वो हम बताएंगे, क्योंकि टाइम काफी हो चुका है, 7:30 बज गए हैं और वेबिनार का जो टाइम है वो खत्म हो रहा है। ठीक है, ठीक है बेटा, अगर कोई इसमें से कोई सवाल है तो वो आप कर सकते हैं। और अपने टॉपिक में आपको बहुत मरतबा कहता हूँ कि आप अपनी शेयरिंग हमारे साथ बिल्कुल नहीं सर करते। आपकी वॉल्यूम कम आ रही है, वॉल्यूम कम आ रही है। बेटा अब ठीक है या और भी कम है? सर अभी थोड़ी सही है। तो ठीक है बेटा, ये जो चीज़ें थी अभी तक हमने जो सीखा, क्योंकि इसमें बहुत सारी चीज़ें हैं, ये पूरा वेब डिज़ाइनिंग का कोर्स होता है, ये कोई एक वेबिनार के अंदर हम ये चीज़ें कवर नहीं कर सकते। तो इसके अंदर आपका पूरा कोर्स होता है और जिसके अंदर महीनों लग जाते हैं ये चीज़ें सीखने के लिए। सर आपके वॉल्यूम में मसला है। अब क्लियर है? अब कोई मसला है? निकाल दो हैंड फ्री ने। अभी क्लियर है सर। ठीक है, तो बेटा ये है कि अभी टाइम काफ़ी हो गया है और हमारे पास टाइम नहीं बचा कि हम इसके ऊपर मज़ीद कोई चीज़ अप्लाई कर सकें। तो इंशाल्लाह अगर आप रिक्वेस्ट करेंगे नेक्स्ट सेशन की वेब डिज़ाइनिंग की, क्योंकि वेब डिज़ाइनिंग का पूरा कोर्स होता है जिसमें महीनों लग जाते हैं ये चीज़ें सीखने में। ठीक है, पूरे कोर्स के अंदर ये चीज़ें सीखी जाती हैं, तो एक वेबिनार के अंदर तो पॉसिबल ही नहीं है कि हम ये चीज़ें सीख सकें। तो जितना हो सका, जितना मैं डिलीवर कर सका, जितनी चीज़ें मैं आपको बता सका, और अगर आप रिक्वेस्ट करेंगे तो इंशाल्लाह IEEE के मेंबर्स जो हैं वो इस चीज़ को दोबारा से वो सेशन को अरेंज करवाएंगे। और आपकी भी पार्टिसिपेशन IEEE में कुछ ज़्यादा नहीं है। मैं काफ़ी मरतबा रिक्वेस्ट कर चुका हूँ कि IEEE के पेज पे जाके भाई पोस्ट करें, कोई टॉपिक बताएं, कोई बुराइयां करें, किसी की अच्छाई नज़र आती है तो उसको अच्छा बोलें कि भाई ये अच्छा है, ये बुरा है, इसकी आवाज़ मुझे नहीं सुननी। तो बेटा एक पोस्ट कितनी मरतबा मैंने बोला है, कितनी मरतबा, मैं तकरीबन 3 मरतबा बोल चुका हूँ, आज ये 4थी मरतबा बोल रहा हूँ कि हमारा IEEE का जो पेज है वो बिल्कुल ही सुनसान सड़क की तरह है। ना उसमें कोई फीडबैक आता है पॉजिटिव, ना उसमें कोई नेगेटिव फीडबैक आता है। ठीक है, बिल्कुल अलीना कादी आप बुराइयां कर सकती हैं अगर कोई चीज़ ऐसी है जो कि बुरी है। ठीक है, IEEE की कोई चीज़ अच्छी नहीं लगती, स्पीकर को कोई चीज़ अच्छी नहीं लगती, कोई टॉपिक अच्छा नहीं लगता, तो वो पेज आपके लिए ही हमने बनाया है। मैं उसको खोल के सिर्फ देखूं या IEEE के मेंबर सिर्फ उसको खोल के देखें? तो बेटा उस चीज़ के ऊपर हमें थोड़ा सा सपोर्ट करें, अपने फीडबैक्स दें। हमें ये नहीं कह रहा कि सब पॉजिटिव पॉजिटिव फीडबैक दें, एक्सीलेंट वेरी गुड एक्सीलेंट नहीं। जो आपके दिल में है वो वहाँ पर डिफाइन करें, अगर वाकई में वो चीज़ है तो उसको हम देखेंगे। और अगर शुगल के अंदर आप चीज़ें कर रहे हैं तो वो भी चीज़ें नोट होंगी। ठीक है, तो थोड़ा सा हमें सपोर्ट करें, IEEE को सपोर्ट करें, क्योंकि हमें कोई मोनिटाइजेशन नहीं करनी, हमें नहीं दिखाने के हमारे इतने व्यूज़ हैं, इतने लाइक्स हैं। बेसिकली हम एजुकेशन पर्पज़ के लिए इस चीज़ को प्रमोट कर रहे हैं, और जब हम IEEE वालों को ये दिखाएंगे तो वो हमारे उसी
इंगेजमेंट के ऊपर देखेंगे कि हमारी कितनी इंगेजमेंट है स्टूडेंट के साथ, ठीक है। तो ठीक है बेटा, इंशाल्लाह नेक्स्ट सेशन के अंदर हम, अगर आप करेंगे रिक्वेस्ट करेंगे, तो इंशाल्लाह नेक्स्ट सेशन के अंदर हम इसको लेके जाएंगे। और बेटा एक और चीज़, IEEE जो है वो बेस्ट स्पीकर अवार्ड वो जल्द ही अनाउंस करेगी, और उसमें काइंडली आप पार्टिसिपेट करें। जो आपको स्पीकर अच्छा लगा आपने उसे वोट करना है, ताकि IEEE जो है वो उसे ऑनर के साथ एक शील्ड और एक सर्टिफिकेट देगी, ठीक है। जो भी बेस्ट स्पीकर ऑफ द ईयर 2020 होगा, तो बस आपकी पार्टिसिपेशन होगी, क्योंकि आप ही सिलेक्ट करेंगे बेस्ट स्पीकर को, ठीक है। तो उसकी भी वोटिंग इंशाल्लाह स्टार्ट होगी मंडे से, या देखते हैं, कोशिश करते हैं जब नरेंद्र हमें फॉर्म बना के दे। तो बेस्ट स्पीकर के लिए भी आप बिल्कुल पार्टिसिपेट कीजिएगा, ठीक है। जो फॉर्म आपको दिया जाए कालनी, 1 सेकंड निकाल के, 1 मिनट निकाल के उसको भी फिल आउट कर दें, ताकि हमें पता चले कि स्टूडेंट की च्वाइस क्या है और उसको हम अप्रिशिएट करें। तो ठीक है बेटा, उम्मीद है इसके साथ कि आप हमें सपोर्ट करेंगे। तो मैं सेशन को एंड करता हूँ, अल्लाह हाफिज़, कभी मिलेंगे किसी दूसरे सेशन में।